हेलो, यस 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 यू आर ऑडिबल। हेलो सर, शैल वी स्टार्ट? यस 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 गो प्रोसीड फर्दर प्लीज ऑन वीडियो। So, good afternoon all. I am Dr. Neha, coordinator at ARCA. I welcome you all on behalf of entire team of Ayurveda Research and Career Academy. In today's program is about how to write theory paper in examination. Being on time is always a wonderful thing, and we ARCA are committed to start any program on time. And I am hoping today also we have started on time. Before we proceed, I would like to share a brief about our academy. So, ARCA, Ayurveda Research and Career Academy, is founded pertaining to develop the skills required for research among Ayurveda aspirants. Ayurveda Research and Career Academy has created a platform for the upcoming Ayurveda aspirant to encourage research work through their assistant. It also provides the appropriate information about future opportunities, upcoming important events in Ayurveda, and related field needed to the aspirant through the way of their portal. Our team's vision is to play a key role in enriching every student and helping them to achieve their goal with our experts. As of now, ARCA has conducted various programs, both in physical as well as online mode. We have a short video for you. Let's have a look towards it. Sundar sir, can you please share the video? Yes. Hello, yes? Is video the looking? Audio is not available. Okay. Now? Can you please change the volume? Audio is not. Okay, thank you. Sundar sir, please unmute yourself.
Now I request Dr. Neha to introduce our speaker today, Dr. Amol Khatri sir. I would like to invite Sundar sir to speak few words about today's lecture. थैंक यू डॉक्टर नेहा. मैं हिंदी में बोलना चाहूंगा. मेरी आवाज आ रही है आप सभी को? हेलो. हाँ सर. आज का जो हमारा प्रोग्राम है हाउ टू राइट थ्योरी एग्जाम पेपर. यस, हाउ टू राइट थ्योरी एग्जाम पेपर इन पर्टिकुलरली बीएमएस एग्जामिनेशन. तो आज हमारे जो एक्सपर्ट है डॉक्टर अमोल खत्री, उन्होंने एमडी का चिकित्सा गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज से किया है. उनका डिटेल में परिचय डॉक्टर नेहा करेगी, पर उसके पहले मैं आज कार्यक्रम की थोड़ा रूपरेखा आपको बताता हूँ. डॉक्टर अमोल ने हमें जो समय दिया उसके लिए मैं हमारे आयुर्वेद रिसर्च एंड करियर अकेडमी की ओर से उनका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ. और दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, पर्टिकुलरली दोज हु आर यू नो एग्जाम अपीयरिंग स्टूडेंट्स. कई लोगों की एग्जाम अभी बाकी जो स्टेट्स में आने की है, और महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस की एग्जाम का शेड्यूल जो है डिक्लेरेशन हो चुका है. 1 फरवरी से उनका एग्जामिनेशन शुरू हो रहा है, और शायद हमारे आज के प्रोग्राम में लगभग 600-700 रजिस्ट्रेशन हमें आए हैं, और 250-300 लोग अभी शायद ज्वाइन हो जाएंगे. तो ओवरऑल पार्टिसिपेंट थ्रू आउट इंडिया हमारे आज के प्रोग्राम में है. तो दिस विल बी वेरी वंडरफुल एंड बेनिफिटेड फॉर ऑल द स्टूडेंट्स. द वट एवर द टेक्टिस ट्रिक्स डॉक्टर अमोल खत्री विल शेयर विथ यू. So best of luck all the participants. Thank you for joining this program, and I will stop here and I will proceed hand over to Dr. Neha, please. Yes, Dr. Neha, proceed further. Dr. Neha, please introduce Dr. Amol Khatri sir. Hello. Yes, yes, you are audible. Please introduce our speaker, Dr. Amol Khatri sir. Some technical problem was there. Sorry for inconvenience. So Dr. Amol Ganesh Das Khatri, he is working as an assistant professor at JAM Nagpur in Panchakarma department. He is BAMS MD PhD scholar in Kai Chikitsa. He has completed his BAMS from Government Ayurved College Nagpur. He has done his MD from Government Ayurved College Nagpur. He has completed his PhD from Sri Ayurved Mahavidyalaya Nagpur. He has received 3 gold medals in 2011, one of them for being university topper in 2011 at Mittal Ayurved College and Hospital, Mumbai. Second one for being university topper in 2011 convocation at MUHS campus, Nasik. And the third one for being university topper in 2011 convocation in Shalakya Tantra subject at MUHS campus, Nasik. He is also the director of Vision Ayurved Academy, Nagpur, dealing with the preparation of AIA PGET examinations, giving 2 times Maharashtra toppers in just 4 years of establishment and 1 candidate selected in UPSC exam for medical officer conducted in 2021. So now I request Dr. Amol Khatri sir to start with his session. Hello. Yes, yes. Yes. Okay, welcome Dr. Amol sir for this very good lecture for all our BMS fraternity. This will also useful them to whenever they will appear the examination. So we thank you on behalf of Ayurveda Research and Career Academy, and heartily welcome all of the participants, our team members, Dr. Neha and Dr. Amol.
for being, you know, you have withdrawn some valuable time to share with all of the students. So we thank you and we welcome you. And now start your session, please. Thank you, sir. First of all, Namo Dhanvantari. I would like to thank Ayurvedic Research and Career Academy, all their founders, their members, particularly Dr. Sunil Banga, sir, who provided me this opportunity to interact with all the students on a very, very important topic. And that topic is how to write your theory examination paper. Most of you have already encountered that, despite being a knowledgeable person, despite being reading everything, you do not get that much marks which you accept from your examination. हम पढ़ तो बहुत रहे हैं, हमने लिखा भी अच्छे से है, लिख कर भी पूरा आए हैं, पर उतने मार्क्स हमें नहीं मिलते. वो मार्क्स क्यों नहीं मिलते, उसके पीछे का रीजन क्या है, ऐसे मार्क्स अगर बढ़ाने हैं तो हमें किस तरह से उसको थ्योरी पेपर को अप्रोच करना चाहिए, किस तरह के स्किल्स होने चाहिए लिखने के लिए, ये हम आज के लेक्चर में देखने वाले हैं. तो सभी पार्टिसिपेंट्स, जो भी स्टूडेंट्स है फर्स्ट ईयर टू फाइनल ईयर, सबको मैं यहाँ पर वेलकम करता हूँ और अपना आज के लेक्चर के लिए शुरुआत करता हूँ. So the topic of today's presentation is how to write theory examination paper. पूरे नहीं है मेरे पास. Is my voice audible, sir? And the slide visible? Yes, Dr. Amol. Yes. Okay. So let's start with today's topic. Sir. Myself, Vaidya Amol Sushila Ganesh Das Khatri. I have completed my post graduation from Government Ayurved College Nagpur, and I am now pursuing my PhD in Kai Chikitsa at Sri Ayurved College Nagpur. I am also working as assistant professor in Jupiter Ayurved College and a director of Vision Ayurved Academy. So you have to approach this examination paper, but not on this blank page, but you have to approach this paper on this kind of paper. इस तरह से आपको ये paper दिया जाएगा, आपकी exam paper, और इस पर आपको लिखना है. कैसे लिखना है, क्या डूज होने चाहिए, क्या डोंट्स होने चाहिए, किस तरह से पेपर को अप्रोच करना है, कैसे लिखना है, ये सब हम आज के लेक्चर में देखने वाले हैं. सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट स्लाइड. आपका पेपर, आपको पता है, 3 घंटे का पेपर है और 90 मार्क्स इसमें रहते हैं. वी ऑल नो दैट आपको 3 मार्क, 5 मार्क और 15 मार्क के क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना पड़ते हैं. 3 मार्क, 5 क्वेश्चन और 15 मार्क्स के आपको 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना पड़ते हैं. माय वॉइस इज गेटिंग इको. इज इट ओके? ओह, इट्स फाइन सर. यस. ओके. सो दिस काइंड ऑफ पेपर आपके सामने रहेगा. 3 घंटे का पेपर है, 90 मार्क्स से 5 मार्क्स के आपको 6 क्वेश्चन सॉल्व करना है, 3 मार्क्स के आपको 5 क्वेश्चन सॉल्व करना है और 15 मार्क्स के आपको 3 क्वेश्चन सॉल्व करना है. सबसे पहले हम देखेंगे, देयर आर थ्री मंत्रास टू फॉर द मार्क्स. सर अगेन द वॉइस इज, यस इकोइंग, वी कैन हियर इको. थिंग डॉक्टर अमोल, यू नो ऑन ऑन टू डिवाइसेस, आई थिंक वन शुड यू आर आल्सो जॉइन विद कंप्यूटर लैपटॉप और आई थिंक मोबाइल आल्सो. नॉलेज रहेगा तो अपने आप मार्क्स बढ़ेंगे. सेकंड मंत्र जो है वो स्पीड ऑफ राइटिंग है, कितने फास्ट आप लिख रहे हो, क्योंकि आपको 3 घंटे का पेपर सॉल्व करना है. ऐसा नहीं है कि 90 मार्क्स का पेपर आपके घर हाथ में दे दिया और जब चाहे तब आपको सॉल्व करके लाना है. तो आपके पास टाइम बाउंडेशन है, टाइम लिमिट है. इस टाइम लिमिट में आपको कितना लिखना है आप ऑलरेडी जानते हो. तो इसके लिए हमें राइटिंग का स्पीड बहुत ज्यादा जरूरी है. और तीसरा जो मंत्र है वो राइटिंग स्किल, किस तरह से लिख रहे हैं, ये भी जरूरी है. इन 3 मंत्रास के साथ साथ में एक छोटा सा मंत्र भी होता है, एंड दैट इज हैंड राइटिंग. बट अकॉर्डिंग टू me, this handwriting contributes very less. Handwriting का contribution रहता है,
पर इसका कॉन्ट्रीब्यूशन जितना नॉलेज स्पीड ऑफ राइटिंग और राइटिंग स्किल का होता है उतना हैंड राइटिंग का पार्टिसिपेशन हमारे मार्क्स में नहीं होता है, उतना नहीं होता है, फिर से याद रखेंगे थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन रहता है। बट स्टिल मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जो तीन मंत्र हमने दिए है, नॉलेज स्पीड ऑफ राइटिंग एंड राइटिंग स्किल, इसमें भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है राइटिंग स्किल, क्योंकि आपके पास नॉलेज है, आपको सब पता है, क्वेश्चन पेपर जो आया है उसके सारे आंसर आपके आपके दिमाग में चल रहे हैं, घूम रहे हैं, पर आपका स्पीड नहीं है और आपको लिखने की स्किल नहीं है तो आप उतना नहीं लिख पाओगे, उस तरीके से नहीं लिख पाओगे, मार्क्स कम मिलेंगे। आपके पास स्पीड बहुत है कि सर मैं तो बहुत फास्ट लिखता हूं, पर अगर नॉलेज नहीं है तो क्या लिखेंगे उसमें। पर आपके पास अगर राइटिंग स्किल है किस तरह से लिखना है, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि थोड़ा नॉलेज कम हुआ तो भी चलता है और थोड़ा राइटिंग स्पीड कम भी हुआ तो भी चलेगा, पर आपका राइटिंग स्किल इतना इंप्रेसिव होना चाहिए, वो ज्यादा जरूरी है। और ये राइटिंग स्किल पर ही हम आज का ये हमारा लेक्चर है। ऑलवेज रिमेम्बर वी हैव टू प्ले विद द साइकोलॉजी ऑफ द एग्जामिनर। थ्योरी एग्जाम जो हम लिख रहे हैं, ये जो पेपर हमारा जिस एग्जामिनर के पास चेक होने के लिए जाने वाला है उनके साइकोलॉजी के साथ खेलना है। आपको लगता है कि आपका पूरा का पूरा पेपर जो आप लिख रहे हो वो पढ़ा जाता है? बिल्कुल नहीं पढ़ा जाता। आप पूरा जो पेपर लिख रहे हैं, इतने सारे स्टूडेंट्स के पूरे क्वेश्चंस को, पूरे के पूरे आंसर्स को पढ़ना ये आसान बात नहीं है, और कोई भी एग्जामिनर इतना पढ़ता नहीं है। तो आपने भले ही बोल दिया कि सर मैं तो लिख के सब आया हूं, पर फिर भी मुझे ज्यादा मार्क्स क्यों नहीं मिले, वो प्रॉब्लम है, क्योंकि आपका प्रेजेंटेशन ठीक नहीं था। हमें क्या करना है, इस तरह का प्रेजेंटेशन रखना है कि एग्जामिनर के साइकोलॉजी के साथ हमें खेलना है। वो अगर बोर भी हो रहा हो पेपर चेक करते वक्त, तो आपका पेपर आने के बाद में उसमें फिर से एक नई उत्तेजना आ जाए कि नहीं ये पेपर कुछ तो भी अच्छा आया है, इसमें प्रेजेंटेशन अच्छा है, तो चलो एक बार इसको अच्छे से पढ़ते हैं, ये हो सकता है। इसलिए राइटिंग स्किल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देयर आर थ्री मंत्रस, नॉलेज स्पीड ऑफ राइटिंग राइटिंग स्किल, ऑल्सो हैंडराइटिंग कॉन्ट्रीब्यूट टू सम एक्सटेंट, बट राइटिंग स्किल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड हाउ इट इज गोइंग टू इम्प्रूव, वी आर गोइंग टू लर्न इन दिस सेशन। सो कमिंग टू द मेन टॉपिक अबाउट राइटिंग द एग्जामिनेशन पेपर, वॉट शुड वी अवॉइड, बेसिक डोंट्स क्या होने चाहिए। बहुत स्टूडेंट ये गलती करते हैं, आप जैसे जैसे ये मैं बताते जाऊंगा आपको खुद लगेगा अरे ये गलती मैंने भी की है, अरे ये गलती तो मैं करता हूं हमेशा, तो आपको ये गलतियां चेंज करनी है। सबसे पहला बेसिक डोंट है, डू नॉट राइट एनी थिंग हियर। हियर मीन्स जो आपकी अपर मार्जिन होती है, उस मार्जिन के ऊपर की जो स्पेस है, उस स्पेस में आपको कुछ नहीं लिखना है, नॉट इवन सेक्शन ए, नॉट इवन सेक्शन बी। मैंने देखा है पेपर चेक करते हुए कि बहुत स्टूडेंट उस मार्जिन में सेक्शन ए सेक्शन बी लिखते हैं, ऐसा नहीं लिखना है। तो जो हमारी अपर मार्जिन रहेगी उसके ऊपर हमें कुछ नहीं लिखना है, दिस इज वेरी वेरी बेसिक। इसकी वजह से आपका पेपर खराब दिखता है, क्योंकि हर जगह आपने लिखा ही लिखा है, लिखा ही लिखा है। अगर ऐसा होता तो ऊपर की मार्जिन क्यों देते, वो साइड की मार्जिन क्यों देते, वो पेपर अच्छा दिखने के लिए, इंप्रेसिव दिखने के लिए। इसीलिए ऊपर के मार्जिन में कुछ नहीं लिखना है आपको, नॉट इवन सेक्शन ए सेक्शन बी। सेकंड पॉइंट जो रहेगा बेसिक डोंट्स में, वो है डू नॉट राइट एनीथिंग इन द लेफ्ट मार्जिन। जो लेफ्ट साइड की मार्जिन है उसमें भी आपको कुछ नहीं लिखना है अदर देन क्वेश्चन नंबर। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन वन और क्वेश्चन वन में का सब क्वेश्चन है ए, उतना ही आपको लिखना है। तो इस मार्जिन में आपका क्वेश्चन वन ए बी सी डी यही आएगा। आप अगर क्वेश्चन वन में का सब क्वेश्चन ए सॉल्व कर रहे हैं और उसमें का आपको अगर कोई पॉइंट लिखना है तो वो पॉइंट इस मार्जिन में नहीं आएगा। एग्जामिनर को बहुत आसानी जाती है अगर आप इधर सिर्फ क्वेश्चन नंबर लिखते हो, तो उसको समझता है अच्छा इसने ये क्वेश्चन लिखा है क्या, ओके चलो। पर अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन वन ए भी लिखो और आप वो क्वेश्चन वन ए के सब पॉइंट भी आप 1 2 3 4 लिखो, तो यहाँ पे खिचड़ी हो जाएगी और एग्जामिनर का जो कूलनेस है, उसका जो पेशेंस है, वो पेशेंस लॉस हो जाएगा। फिर वो आपको क्या करेगा, आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स देके छोड़ देगा, आपका पेपर नहीं पड़ेगा, कि इतना पेपर पढ़ने के लिए उसको बहुत स्ट्रेस हो जाता है एग्जामिनर को, तो आपका पेपर इतना नहीं पड़ेगा, वो आपको पासिंग मार्क्स, वो आपको फेल तो नहीं करेगा पर टॉपर भी नहीं रखेगा, आपको पासिंग मार्क्स लाकर छोड़ देगा। इसीलिए ये जो लेफ्ट मार्जिन दी होती है, जो ऑलरेडी हमारे पेपर में होती है, उस मार्जिन में सिर्फ क्वेश्चन नंबर लिखना है, अदर देन दिस कुछ भी नहीं लिखना है। तीसरा बेसिक डोंट्स, बहुत स्टूडेंट्स ये गलतियां करते हैं, राइट साइड में भी जैसे आपके सामने आंसर शीट आ जाती है, बहुत स्टूडेंट अपनी स्केल लेके राइट साइड में भी मार्जिन खींचना शुरू कर देते हैं, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। अगर ये एक्सपेक्टेड होता कि राइट साइड में भी मार्जिन हो, तो जैसे उन्होंने लेफ्ट साइड में मार्जिन दिए है वैसे वो खुद ही राइट साइड में मार्जिन दे देते, आपको क्यों मार्जिन खींचने की जरूरत है।
तो आपको लेफ्ट साइड में भी राइट साइड में भी कोई मार्जिन खींचना नहीं है। और एक और जो बात स्टूडेंट गलतियां करते हैं जिसमें कभी कभी हंसी भी आती है, दैट इज डू नॉट राइट पीटीओ। जैसे आपका पेपर यहाँ पे ये पेज खत्म हो गया, स्टूडेंट यहाँ लिखते हैं पीटीओ, प्लीज टर्न ओवर। ऑब्वियसली एग्जामिनर टर्न ओवर करने ही वाला है, वो कोई खुफिया डॉक्यूमेंट नहीं है कि भाई देखो बोला उधर आगे कुछ सीक्रेट लिखे है, नहीं, वो आपका पेज पलटने ही वाला है। तो आपको वहां उसको इंस्ट्रक्शन देने की कोई जरूरत नहीं, प्लीज टर्न ओवर, ही इज गोइंग टू टर्न ओवर द पेज। सो ये चार बेसिक डोंट्स है। ऊपर की मार्जिन में कुछ नहीं लिखेंगे, लेफ्ट साइड के मार्जिन में अदर देन क्वेश्चन नंबर कुछ नहीं लिखेंगे, राइट साइड में तो मार्जिन खींचेंगे ही नहीं, और जो हम आखिरी में पेपर जो पहला हमारा जो पेज है वो पेज जब खत्म हो जाता है तो पीटीओ लिखते हैं, वो भी हमें नहीं लिखना है। दीज आर द थ्री बेसिक डोंट्स जो आपको नहीं करना है। इज इट ओके? दीज आर बेसिक डोंट्स। उसके बाद में कुछ और बेसिक डोंट्स है जो स्टूडेंट्स बार बार गलतियां करते हैं जिसके वजह से पेपर इंप्रेसिव नहीं दिखता है, एंड दैट उसमें पहली आती है, डू नॉट ड्रॉ एनी रिलीजियस सिंबल्स और वर्ड्स एनीवेयर इन द पेपर। बहुत लोगों को ओम निकालने की आदत होती है, स्वस्तिक निकालने की आदत होती है, ये पेपर में नहीं चलता, ये पेपर में नहीं होना चाहिए। पेपर में अगर ये होता है तो कभी कभी इसको चीटिंग भी समझी जाती है। तो ऐसा कोई भी रिलीजियस सिंबल हमारे पेपर में कहीं पर भी ना हो, ना ओम हो, ना स्वस्तिक हो, ना और भी कोई जो रिलीजियस सिंबल्स होते हैं, ऐसा कोई भी सिंबल पेपर में ड्रॉ नहीं करना है। उसके बाद डोंट यूज दीज काइंड ऑफ सिंबल्स, स्टार नहीं यूज करना है, जो एरो है वो आपको यूज नहीं करना है। बहुत बच्चे जब पॉइंट्स लिखते हैं तो एरो में लिखते हैं, या डॉट कर देते हैं, या डैश करते हैं, या स्टार निकालते हैं, ऐसा कोई भी सिंबल आपको निकालना नहीं है आपके पेपर में। इंस्टेड ऑफ दिस यू कैन यूज दिस थिंग्स, कैपिटल ए, स्मॉल ए, वन, रोमन वन, स्मॉल रोमन वन, ऐसे लेटर्स आप यूज कर सकते हो। ये ज्यादा इंप्रेसिव बनाते हैं हमारे पेपर्स को, अदर देन दिस स्टार, हैश स्टार, ये, क्योंकि हमारा हर स्टार सेम नहीं निकलेगा, तो कभी बड़ा स्टार आ जाता है, कभी छोटा स्टार आ जाता है, कभी लंबी एरो हो जाती है, कभी छोटी एरो हो जाती है, तो वो थोड़ा सा डिसबैलेंस दिखता है पेपर, उस वजह से इंप्रेशन हमारा खराब हो जाता है। उसके अलावा अगर हम कैपिटल ए, स्मॉल ए, वन, रोमन वन ये यूज करेंगे तो अच्छा दिखता है पेपर। तो ये भी कुछ बेसिक डोंट से याद रखना है, रिलीजियस सिंबल नहीं लिखना है। बहुत लोगों को आदत होती है जय श्री राम लिखने की, या फिर या अली कर मदद, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। सब रिलीजियस सिंबल ना रखे, आपके भगवान को आप मन में रखे और उनसे बोले कि भगवान आज का पेपर अच्छा जाए और पेपर को सॉल्व करें, ऐसे कोई रिलीजियस सिंबल नहीं लिखना है। उसके बाद एक और पॉइंट है, डू नॉट यूज जेल पेन और इंक पेन। इंक पेन इन द सेंस जो नीप वाला पेन आता है, स्याही वाला पेन आता है, वो यूज नहीं करना। वो क्यों यूज नहीं करना? क्योंकि जेल पेन और इंक पेन से अगर आप लिखते हो तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली कम हो जाती है, इसीलिए जेल पेन और इंक पेन से ज्यादा अच्छा है कि आप बॉल पेन यूज करें, जिससे स्पीड अच्छी खासी आती है। जिसकी ऑलरेडी स्पीड अच्छी है वो एक बार इंक पेन यूज करके देखिए, देखना आपकी स्पीड कम हो जाएगी। हाँ, किसी को अगर पहले से आदत है कि सर मैं हमेशा ही इंक पेन से या जेल पेन से लिखता हूं, देन इट इज ओके, उनके कंडीशन में ये बात अलग होगी। पर जिनको आदत नहीं है, खामखा कोई हमको टाइम पे बोल देता है वो जेल पेन लेके जा, उससे बहुत इंप्रेशन दिखता है, और हम क्या करते हैं, वो जेल पेन की आदत ना होते हुए भी उस दिन हम जेल पेन से पेपर लिखते हैं, जिसके वजह से हमारा स्पीड कम हो जाता है, 3 मार्क, 5 मार्क या 15 मार्क का आधा क्वेश्चन हमारा छूट जाता है। इसीलिए जेल पेन और इंक पेन भी हमें यूज नहीं करना है, इंस्टेड ऑफ यू कैन यूज बॉल पेन्स। ठीक है, दीज आर ऑल्सो बेसिक डोंट्स। सो हमने बेसिक डोंट्स देख लिए। नाउ कमिंग टू द मेन टॉपिक, हाउ टू राइट एलएक्यूज, लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस कैसे लिखना है, जो 15 मार्क के 3 आपको अटेम्प्ट करना पड़ते हैं वो कैसे लिखना है, इसके बारे में हम थोड़े से डिटेल्स देखेंगे। फर्स्ट पॉइंट है, ऑलवेज स्टार्ट विद सेक्शन बी फर्स्ट। बहुत स्टूडेंट क्या करते हैं, सेक्शन ए से स्टार्ट करते हैं, मतलब 3 मार्क, 5 मार्क और फिर 15 मार्क पे जंप करते हैं। ये टोटल गलत टेक्निक है। अगर कोई इसको यूज कर रहा हो तो आप तुरंत इसको बंद कर दीजिए। सेक्शन बी से स्टार्ट करना है, 15 मार्क के क्वेश्चन पहले लेना है, फिर 5 मार्क है और आखिरी में 3 मार्क है। उसका रीजन क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कि आपने 3 मार्क का क्वेश्चन पहले स्टार्ट किया और 3 मार्क का जो पहला क्वेश्चन है वो आपको बहुत अच्छे से आता है, तो आप क्या करोगे, उसको पूरा लिखने की कोशिश करोगे, 1 पेज, 2 पेज, 1.5 पेज सब लिख दोगे, फिर भी आपको उसमें 3 में से 3 नहीं मिलने वाले, 3 में से 2 या 2.5 मिलेंगे मैक्सिमम मार्क्स। पर अगर आप यही 15 मार्क का क्वेश्चन 1.5-2 पेज लिखते हो तो आपको उसमें 6 से 7 मार्क्स मिल सकते हैं। इसीलिए सेक्शन बी पहले स्टार्ट करना है।
सेक्शन बी स्टार्ट करने का एक और रीजन ये है कि सेक्शन ए स्टार्ट कर दिया, 3 मार्क के क्वेश्चंस लिख दिए, 5 मार्क के क्वेश्चन लिख दिए, और जब 15 मार्क के क्वेश्चन हम लिखना शुरू करते हैं तो आखिरी का क्वेश्चन लिखते हो टाइम हमें कम होता है। उस कम टाइम में क्या होता है, हमारा या तो हैंडराइटिंग खराब हो जाता है या हमें टाइम पे याद नहीं आता है। तो हम उतना अगर पोर्शन छोड़ देते हैं, एक 15 मार्क का क्वेश्चन अगर हमारा छूट जाता है तो बहुत ज्यादा मार्क्स चले जाते हैं। इट इज इक्विवेलेंट टू 3 मार्क के 5 क्वेश्चंस। इसीलिए ऑलवेज स्टार्ट विद सेक्शन बी फर्स्ट, सेक्शन बी ही स्टार्ट करना है, ये गांठ बांध लीजिए, सेक्शन ए स्टार्ट करना है। इफ यू आर यूज्ड टू ऑफ सेक्शन ए स्टिल यू हैव टू चेंज दैट, स्टार्ट विद सेक्शन बी फर्स्ट एंड कंप्लीट इट। व्हाई कंप्लीट इट, बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है पेपर में सेक्शन बी का एक क्वेश्चन लेते हैं, वो क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद में सेक्शन ए का 5 मार्क का एक लेते हैं, फिर सेक्शन ए का 3 मार्क का एक लेते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना, इससे एग्जामिनर को बहुत ज्यादा इरिटेशन होता है। इसलिए सेक्शन बी लेने के बाद में सेक्शन बी के 3 क्वेश्चन पहले खत्म करेंगे, उसके बाद सेक्शन ए पे 5 मार्क या 3 मार्क पे जाना है। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रूल, ऑलवेज स्टार्ट विद सेक्शन बी फर्स्ट एंड कंप्लीट इट, 3 के 3 क्वेश्चन आपको लिखना है। नाउ अब ये सेक्शन बी के जो 3 क्वेश्चन है, 4 में से 3 सॉल्व करना है, इसमें से कौन सा हमें पहले लिखना है। सो चूज सच क्वेश्चन विच यू कैन राइट कॉन्फिडेंटली, जिसमें आप कॉन्फिडेंट हो, ये आपको पता है, ये तो मुझे आता ही है। या फिर ऐसा भी क्वेश्चन आप चूज कर सकते हैं जिसके बारे में आपको कोई श्लोक याद है, कोई डायग्राम याद है, कोई फ्लो चार्ट याद है। जैसे फर्स्ट ईयर के बच्चे है, फर्स्ट ईयर के बच्चे ज्वाइन होंगे तो वहां अगर एनाटॉमी में कोई डायग्राम आ जाती है, हार्ट आ जाता है, ब्रेन आ जाता है, तो ऐसे को आप सबसे पहले चूज कर लीजिए। या फिर सेकंड ईयर के कोई बच्चे है, द्रव्य गुण का निदान का आ जाता है, तो ऐसा क्वेश्चन सिलेक्ट करो जिसमें आपको उसके निदान पंचक के श्लोक याद आ रहे हैं, हेतु का श्लोक मालूम है, संप्रति का श्लोक मालूम है, ऐसा आपको चॉइस करना है। या फिर फ्लो चार्ट है, ऐसे क्वेश्चन को आपको कॉन्फिडेंटली लिख सकते हो, ऐसे ही क्वेश्चन को आपको चूज करना है। वाई नाउ, वाई टू चूज सच क्वेश्चन, इमेजिन कीजिए अगर एग्जामिनर ऐसा है कि जिसको क्वेश्चन पढ़ने की आदत है, आंसर क्या लिखा स्टूडेंट ने मैं एक बार पढ़ के देखता हूँ, तो आपने अगर पहला क्वेश्चन बहुत अच्छे से लिखा है जिसमें आपने श्लोक्स डायग्राम फ्लोचार्ट एवरीथिंग आपने आपकी पूरी जी जान से वो क्वेश्चन को लिखा है, तो ऑब्वियसली वो क्वेश्चन सबसे अच्छा लिखा होगा आपने। और अगर वो क्वेश्चन पढ़ भी लेता है एग्जामिनर, तो उसको उसको समझ जाता है कि यस द स्टूडेंट नोज एवरीथिंग अबाउट द एग्जाम। हो सकता है कि उसके पास टाइम कम था इसलिए उसने श्लोक कंप्लीट नहीं किया, हो सकता है उसके पास टाइम कम था इसलिए उसने 2 लाइन कम लिख दी, ये वहां पे कंसिडर होता है कि स्टूडेंट के पास टाइम कम है। बट ये कब, जब उस एग्जामिनर को आपके पहले क्वेश्चन में आपका आंसर अच्छे से समझ में आ जाए कि यस ये लड़के को नॉलेज है, इस लड़की को नॉलेज है, तो फिर आपके जो आगे के क्वेश्चन है वो कभी कभी क्या हो जाता है, एक बायस आ जाता है, इमोशनल बायस आ जाता है कि ये लड़के ने पहला क्वेश्चन अच्छा लिखा ना, चलो दूसरा क्वेश्चन थोड़ा डामाडोल लिखा है उसने, फिर भी चलो कोई बात नहीं इसको आता है। पर अगर आपने पहला ही क्वेश्चन ऐसा ऐसा सिलेक्ट कर लिया कि जिसमें आप सिर्फ थेरी लिख रहे हो, एग्जामिनर पागल हो जाएगा। और उसके बाद में आपने भले ही 2-3 क्वेश्चन अच्छे लिखे होंगे, फिर भी आपको क्या करेगा, सिर्फ पासिंग मार्क्स देकर रख देगा। ऑलवेज रिमेंबर फ्रेंड्स कि हम पेपर लिख रहे हैं पर पेपर दूसरा चेक कर रहा है हमारा, तो पेपर चेक करने वाले की मेंटेलिटी भी हमें देखना जरूरी है, इसलिए उनके मेंटेलिटी के हिसाब से हमको पेपर लिखना है। तो पॉइंट क्लियर, सेक्शन बी स्टार्ट करना है, उसमें भी ऐसा क्वेश्चन लेना है जो आपको अच्छा खासा आता है। अब सेक्शन बी का 15 मार्क का एक क्वेश्चन हमें सिर्फ 25 मिनट लिखना है, गिव 20 मिनट्स टू वन लॉन्ग क्वेश्चन, स्टॉप राइटिंग दैट क्वेश्चन वंस 25 मिनट्स आर ओवर। 25 मिनट होने के बाद अगर आपका वो क्वेश्चन लिखने का बचा है फिर भी आपने उसको छोड़ देना, सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन आपको 25 मिनट तक लिखना है। सो घड़ी साथ में रखेंगे, स्टार्ट किया 25 मिनट तक लिखना है, जैसे ही 25 मिनट खत्म हो गए वो क्वेश्चन छोड़ के नेक्स्ट क्वेश्चन पे जंप करना है। व्हाई इसको हम देखेंगे आगे, पर अभी के लिए टाइम देख लो, एक लॉन्ग क्वेश्चन के लिए सिर्फ 25 मिनट है, 25 मिनट के बाद उसको छोड़ देना है। पर ये छोड़ने के बाद स्टॉप राइटिंग दैट क्वेश्चन वंस 25 मिनट्स आर ओवर एंड लीव सम स्पेस, थोड़ी सी जगह और छोड़ दो, अगर आगे टाइम मिला तो उस टाइम में हम इस क्वेश्चन को, अधूरे क्वेश्चन को छोड़ आगे का लिख सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। इसीलिए 25 मिनट होने के बाद में क्वेश्चन को छोड़ देना लिखना, और थोड़ी सी लाइन रख देना, एक 10-15 लाइन छोड़ देना, टाइम मिले तो हम उसको कंप्लीट कर सकते हैं। इसीलिए वॉच योर वॉच, आपकी घड़ी पर आपकी नजर होनी चाहिए कंटिन्यूअस, यू नहीं कि लिखते बैठ गए और ध्यान ही नहीं क्या लिख रहा, और एकदम से एग्जामिनर ने बोला कि लास्ट 1/2 आवर, फिर आपको पता चला अरे मेरे 5 मार्क के और 3 मार्क के लिखने के बचे। सो आपकी घड़ी में आपका ध्यान होना चाहिए, ये जरूरी है। सो वॉच योर वॉच। नेक्स्ट पॉइंट इज ट्राई टू एड श्लोक्स
or and diagrams or and flowcharts in each long question. Long question पूछा गया है, इसका मतलब उसमें either श्लोक आता होगा या डायग्राम आती होगी या फ्लो चार्ट आता होगा या सब आता होगा या इनमें से एक दो कोई आता होगा, पर आपको उसमें कुछ ना कुछ एडिशन करनी है. इंस्टेड ऑफ जस्ट राइटिंग, जस्ट थ्योरेटिकल राइटिंग करते जा रहे हैं, सिर्फ थ्योरी लिख रहे, सिर्फ थ्योरी लिख रहे, कहीं पर भी डायग्राम नहीं है, कहीं पर भी श्लोक नहीं है, कहीं पर भी कोई फ्लो चार्ट नहीं है, एग्जामिनर को नहीं समझ पाता. एग्जामिनर इतना नहीं पढ़ने वाला आपका क्वेश्चन, तो वो नहीं समझ पाता इसको बोलना क्या है. अगेन आपके पास ही मार्क्स आ जाएंगे. इसीलिए 15 मार्क के क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ अलग ऐड करना है इंस्टेड ऑफ जस्ट राइटिंग इट थ्योरेटिकली. पॉइंट क्लियर. ये हमने चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंट देखे, हाउ टू राइट अ लॉन्ग आंसर क्वेश्चन. उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज स्टार्ट ईच क्वेश्चन ऑन न्यू पेज. फिर से स्टूडेंट गलती कहां करते हैं, जब वो 3 मार्क या 5 मार्क के क्वेश्चन लिखते हैं, 3 मार्क का क्वेश्चन अगर उन्होंने लिखा, 3 मार्क के क्वेश्चन अगर उनके 15 लाइंस हो गए एक क्वेश्चन के, तो सेकंड क्वेश्चन वो 16 या 17 लाइन पे शुरू करते हैं. दिस इज रॉन्ग. आपको 3 मार्क का हो, 15 मार्क का हो या 5 मार्क का हो, कोई भी नया क्वेश्चन अगर लिखना है तो नए पेज पे जाना है. नया पेज मतलब वो लेफ्ट वाला भी हो सकता है, राइट वाला भी हो सकता है. पहला क्वेश्चन खत्म हुए बराबर वहीं से दूसरा क्वेश्चन शुरू नहीं करना है. एक एग्जांपल देता हूँ. फॉर एग्जांपल आप 5 मार्क का क्वेश्चन लिख रहे हो, 5 मार्क का क्वेश्चन लिखते हो, एक पेज भर गया आपका और दूसरे पेज की सिर्फ आपकी 4 लाइन भरी, फिर भी नया क्वेश्चन बाकी की सारी लाइन छोड़ के नए पेज से स्टार्ट करना है. ये नहीं कि 4 ही लाइन तो भरी है, उसके 2 लाइन छोड़ के फिर नया क्वेश्चन सॉल्व कर दो. दिस इज अगेन रॉन्ग. सो स्टार्ट ईच क्वेश्चन ऑन न्यू पेज. इट माइट बी अ लेफ्ट पेज और राइट पेज, बट नया पेज होना चाहिए. इंपॉर्टेंट बात, बहुत लोग गलतियां करते हैं इसमें. उसके बाद में ट्राई टू एड रेफरेंस इन ईच क्वेश्चन. इसके बारे में बताऊंगा आपको, इसके बारे में बताऊंगा कि रेफरेंसेस कैसे ऐड करना है. आप सोचोगे सर अब हमने थ्योरी पढ़ना कि रेफरेंसेस पढ़ना, तो रेफरेंसेस कैसे ऐड करना है. फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है, इमेजिन कीजिए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के सामने पेपर आया, तो रेफरेंस क्या हो सकते हैं उसके, सुश्रुत शारिस्तान, चरक शारिस्तान, वाग्भट शारिस्तान. फर्स्ट ईयर के बच्चे के सामने अगर एनाटॉमी का पेपर आया है और गर्भ की मासानुमासिक वृद्धि पूछी है, संदर्भ में क्या लिखना है, सुश्रुत शारिस्तान. इस तरह से आपको रेफरेंसेस खुद होके बनाने हैं वहां पे. और आपने गलत लिखा है क्या, नहीं, सुश्रुत शारिस्तान अध्याय नंबर ये 22 श्लोक इतना नहीं, सुश्रुत शारिस्तान. अगर आपको पता है कि उस अध्याय का नाम क्या है तो ही आप लिखेंगे, वरना संदर्भ सुश्रुत शारिस्तान. फॉर एग्जाम्पल थर्ड ईयर के बच्चे है, थर्ड ईयर का चिकित्सा का पेपर है. अब थर्ड ईयर का चिकित्सा का पेपर अगर क्वेश्चन रक्त पित्त पे आया है, तो रक्त पित्त का वर्णन किसने किया है, चरक संहिता में, तो चरक चिकित्सा स्थान, ये रेफरेंस हो गया. वाग्भट संहिता में भी तो इसका वर्णन होगा, वाग्भट चिकित्सा स्थान. ये रेफरेंस आपने क्या किए, एड ऑन कर दिया. अब इमेजिन करो कि ये आपने रेफरेंसेस एड किए हुए है और एग्जामिनर ने एक पेपर चेक कर लिया और उसके बाद आपका पेपर उसके हाथ में आया, तो आपके पेपर में कुछ अलग मिला होगा, उसको अलग दिखेगा. तो उसने अगर पहले के स्टूडेंट को 15 में से अगर 10 मार्क्स डाले हैं, तो आपका ये नया पॉइंट उसको उसको अच्छा लगेगा कि ये नया पॉइंट कुछ तो आया है, तो आपका आराम से आधा मार्क बढ़ जाएगा. मैं ये नहीं बोलता कि एक मार्क बढ़ेगा, पर आपका आराम से आधा मार्क बढ़ जाएगा. और ये आधा मार्क बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि आधा आधा मार्क अगर 3 क्वेश्चन में बढ़ गया तो 1.5 मार्क्स किस वजह से बढ़ा, सिर्फ संदर्भ वर्ड लिखने की वजह से. इसलिए रेफरेंसेस ऐड करना है लॉन्ग क्वेश्चंस में, इवन इन शॉर्ट क्वेश्चन में आपको रेफरेंसेस ऐड करते जाना है. उसके बाद में डू नॉट राइट टू मेनी वर्ड्स और टू लेस वर्ड्स इन वन लाइन. स्टूडेंट्स क्या करते हैं कभी कभी, एक ही लाइन में कम से कम 15-20, क्योंकि उनका हैंडराइटिंग छोटा होता है और पास पास में होता है, तो 15-20 वर्ड्स एक ही लाइन में आ जाते हैं. तो उनका जो क्वेश्चन है, उनका जो आंसर का लेंथ है, वो 3 मार्क के आंसर का लेंथ जो एक पेज होना चाहिए वो आधा पेज होता है. और अगर आपने आधा पेज लिया है और मेरे पास में अगर एक पेपर आया है चेक करने के लिए, तो एक साइकोलॉजिकल आती है कि इसने बहुत कम शॉर्ट लिखा है. क्योंकि अगर इमेजिन कीजिए कि आपका पेपर 15th नंबर पे, 15 नंबर पे है, तो एग्जामिनर पहला पेपर आराम से चेक करेगा, दूसरा आराम से चेक करेगा, तीसरा आराम से चेक करेगा, पढ़ते रहेगा, पर 15 तक उसकी एनर्जी थोड़ी कॉन्स्टेंट रहने वाली है. फिर वो क्या करेगा, अरे इसने बहुत शॉर्ट लिखा, चलो इसको जो 3 मिलने वाले थे वो 2 मिलेंगे. इसलिए बहुत ही पास पास में नहीं लिखना है. सिमिलरली
कुछ स्टूडेंट्स एक लाइन में हार्डली तीन या चार वर्ड लिखते हैं, वो क्या करते हैं, इस साइड में तो मार्जिन होती है, इस साइड में भी बड़ी मार्जिन खींच लेते हैं, राइट साइड में, जो मैंने आपको बताया कि मार्जिन नहीं खींचनी है, राइट साइड में भी बड़ी मार्जिन खींच लेते हैं, और फिर बचती है उनके पास स्पेस कम, उस स्पेस में भी वो बड़े बड़े हैंडराइटिंग निकालते हैं और डिस्टेंस रखते हैं दो वर्ड्स में। इसका लॉस क्या होगा, एक तो आपका पेपर देखने में अच्छा नहीं दिखेगा, और दूसरा आपको पेजेस कम पड़ जाएंगे। अगर आपको आगे लग रहा है कि अरे मुझे याद आ रहा है तो आपको कल पेजेस कम पड़ जाएंगे, फिर आपके पास नॉलेज है, स्पीड है, स्किल है, पर पेज अगर नहीं तो आप क्या लिखोगे। सो बहुत ही कम वर्ड्स भी नहीं लिखना है, बहुत ज्यादा भी वर्ड्स एक लाइन में नहीं आने होना। उसके बाद राइट योर आंसर इन पॉइंट्स नॉट इन पैराग्राफ्स, दिस इज अगेन द ब्लंडर मिस्टेक स्टूडेंट्स यूज टू डू। पैराग्राफ में लिखना शुरू करते, ऑब्वियसली बहुत लोगों को लग रहा है नहीं मैं तो पॉइंट में लिखता हूं, तो आपके लिए वो पॉइंट नहीं है, पर जो पैराग्राफ में लिखते हैं उन्होंने याद रखना है कि हम पैराग्राफ नहीं लिखेंगे, हम कोई निबंध या ऐसे नहीं लिख रहे, तो हमें पॉइंट्स में लिखना है, पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर फोर, लाइक दिस, एंड वन पॉइंट शुड नॉट बी मोर देन टू लाइन्स। एक पॉइंट ज्यादा से ज्यादा दो लाइन का हो, कम से कम एक ही लाइन का होना चाहिए, एक लाइन में एक पॉइंट, दूसरे लाइन में दूसरा पॉइंट, पर कभी कभी ज्यादा से ज्यादा दो लाइन में जाने को ना, पर एक ही पॉइंट तीन चार लाइन में नहीं जाने को ना, कि लिखते जा रहे पहला पॉइंट लिखो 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 तीन चार लाइन भर गई फिर दूसरा पॉइंट, नहीं ऐसे नहीं। तो आपको पॉइंट्स में लिखना है और पॉइंट्स भी दो लाइन से ज्यादा एक पॉइंट ना हो, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, यू मस्ट राइट मॉडर्न आस्पेक्ट ऑफ द आस्क क्वेश्चन, दो इट इज नॉट आस्क टू राइट द मॉडर्न आस्पेक्ट, स्टिल आपकी तरफ से दो या तीन लाइन जाने को होना। फॉर एग्जाम्पल कि प्रमेह के प्रमेह का निदान पंचक लिख के उसकी चिकित्सा का वर्णन करो, ऐसा अगर बोला है तो आप बिल्कुल प्रमेह का निदान पंचक लिखो, उसकी चिकित्सा लिखो, पर चार लाइन तो भी प्रमेह डायबिटीज के बारे में लिखो कि इट इज अ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स, है ना, इट ऑकर्स बाय इंसुलिन डिफिशियंसी और इंसुलिन रेजिस्टेंस, ये आप चार लाइन ही लिखेंगे। पर आपको अगर ऐसा पूछा है कि प्रमेह का अर्वाचीन और प्राचीन दोनों के हिसाब से चिकित्सा लिखिए, इसका मतलब आपको आधा आयुर्वेद लिखना है आधा मॉडर्न लिखना है, फिर आप उसमें फुल ब्लोन आप वहां पे मॉडर्न एस्पेक्ट लिख सकते हो। पर अगर पूछा नहीं है, सिर्फ आयुर्वेद पूछा है, तो भी आप दो या तीन लाइन ऐड कर देना। व्हाई ऐड करना है, अगेन आपके पेपर के पहले किसी का पेपर चेक किया होगा, उसने सिर्फ प्रमेह लिखा होगा, उसको 10 मार्क्स मिले होंगे, आपने भी प्रमेह लिखा है पर आपने चार लाइन मॉडर्न की ऐड कर दी, आधा मार्क बढ़ जाएगा। ये आधे मार्क के लिए काम करना है। और अगर इमेजिन कीजिए आप 5 मार्क के 6, 3 मार्क के 5 ऐसे 11 और 15 मार्क के 3 ऐसे 14 क्वेश्चन लिखते हैं, अगर 14 क्वेश्चन में भी अगर आधा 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 हमारी एक्स्ट्रा एफर्ट्स की वजह से बढ़ गया तो 7 मार्क तो ऐसे ही बढ़ गए हमारे। इसीलिए ये एफर्ट लेना है, मॉडर्न एस्पेक्ट भले ही दो लाइन का लिखो, भले ही डेफिनेशन लिख के आ जाए उस पॉइंट की, पर लिखना है दो इट इज नॉट आस्क्ड, दो इट इज नॉट आस्क्ड स्टिल यू हैव टू राइट द मॉडर्न एस्पेक्ट ऑफ द आस्क्ड क्वेश्चन। अगेन राइट स्वमत, आपको उस क्वेश्चन के बारे में क्या लगता है, ये जरूरी नहीं ऐड करना है, पर अगर आपको लगता है कि किसी एक क्वेश्चन के बारे में मुझे एक दो पॉइंट पता है तो आप वहां पर स्वमत करके, जैसे आपने क्वेश्चन लिख लिया प्रमेय के निदान पंचक, संदर्भ दे दिया, निदान पंचक लिख दिया, आखिर में लिखना है स्वमत कि प्रमेय ये बहुत घोर व्याधि है, आजकल प्रमेय के रुग्ण बहुत बढ़ रहे हैं इंडिया में, या इंडिया प्रमेय के लिए अभी वर्ल्ड कैपिटल हो चुका है, डायबिटीज के पेशेंट ज्यादा है। अगर ये आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पता है वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वहां ऐड कर दो, इसलिए स्वमत लिखना है। पर ये स्वमत जरूरी नहीं है कि आप हर क्वेश्चन में लिखो, अगर आपको लिखना जमता है तो ठीक है, पर एटलीस्ट 15 मार्क्स के क्वेश्चन में तो भी स्वमत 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 अगर आ जाए तो आपको अच्छा रहेगा। अगेन दिस इज नॉट कंपल्सरी, जैसे मॉडर्न एस्पेक्ट लिखना कंपल्सरी है वैसे स्वमत लिखना कंपल्सरी नहीं है, अगर आपको पता है तो ही आप उसको ऐड कर सकते हैं। राइट द आंसर इन 4 to 6 पेजेस, 15 मार्क्स का क्वेश्चन लिख रहे तो 4 to 6 पेज, 4 to 6 पेज मतलब ये एक साइड उसको पलट लो, दूसरी साइड फिर एक साइड, तीसरा फिर चौथा, ऐसे 4 से 6 पेज में आपको क्वेश्चन लिखना है। 4 से 6 क्यों बताया है, अगर कोई क्वेश्चन में ज्यादा डायग्राम, ज्यादा श्लोक या ज्यादा वो नहीं है तो आप 4 पेज में खत्म कर सकते हैं, पर अगर डायग्राम आ गई, फ्लो चार्ट आ गया तो आपकी उतनी स्पेस ऑक्यूपाई हो जाएगी और वो 4 पेज के 5 या 6 पेज हो सकते हैं। इसलिए 15 मार्क का क्वेश्चन 4 से 6 पेज में लिखना है। अगेन वी आर डीलिंग विद द साइकोलॉजी ऑफ द एग्जामिनर, कभी कभी एग्जामिनर ये भी देख सकते हैं कि कितना लिखा रही इसने, 15 मार्क के 6 पेज क्या, चलो 10 मार्क, कितना लिखा रही इसने, 3 ही पेज लिखे क्या, भले ही उसने 6 पेज लिखे है उतना ही मैटर 3 पेज में ऐड किया है, फिर भी नहीं, वो 6 पेज लिखने वाले को 10 तो 3 पेज लिखने वाले को 9
8 ऐसे मार्क्स मिल सकते हैं। जस्ट आपकी क्वांटिटी आपने नहीं खींची उस वजह से भी आपके मार्क्स कम होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एक लाइन में टू मेनी वर्ड्स अगर लिखोगे तो 15 मार्क का पेपर जो आपको तीन ही पेज में खत्म हो जाएगा, 15 मार्क का क्वेश्चन, तो मार्क्स ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे। इसलिए 4 से 6 पेज में एटलीस्ट मिनिमम आपको इस क्वेश्चन को लिखना है। यू कैन अंडरलाइन इंपॉर्टेंट वर्ड्स, आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट वर्ड्स को अंडरलाइन कर सकते हैं, बट ये नहीं कि हर लाइन में अंडरलाइन चल रहा है, हर लाइन में ये इंपॉर्टेंट वर्ड है अंडरलाइन, हर लाइन में ये इंपॉर्टेंट वर्ड है अंडरलाइन। अंडरलाइन उन्हीं वर्ड्स को करना है जिन वर्ड्स पे आप चाहते हो कि एग्जामिनर का फोकस जाए। जैसे स्वमत में मैंने आपको बताया कि स्वमत में भाई इंडिया को ये डायबिटीज का कैपिटल बोला जाता है, तो स्वमत को अच्छे से अंडरलाइन करना ताकि एग्जामिनर का ध्यान ही उधर जाए और आपका एक्स्ट्रा मार्क्स जो आपको, नहीं तो आपने स्वमत लिख दिया पर वो हाईलाइट ही नहीं हो रहा है, एग्जामिनर क्यों पढ़ेगा आपका स्वमत, तो आपको आधा मार्क्स कैसे मिलेगा। तो आपको अंडरलाइन उन्हीं पॉइंट्स को करना है जहां पर आपको लगता है कि एग्जामिनर का ध्यान यहां जाना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे पंचकर्म के, हेलो हेलो यस यस डॉक्टर अमल प्रसिद्ध, ओके। जैसे पंचकर्म में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि नस्य की कार्मुकता बताइए कि नस्य ड्रग कैसे एक्ट करता है, तो आप सब लिखने वाले हो नासा ही शीर्षो द्वारम ये होता है वो होता है, पर अगर आपने वहां एक वर्ड लिख दिया कि नस्य ड्रग ये श्रृंगाटक मर्म पर काम करता है, तो आपके आराम से एक मार्क आराम से बढ़ जाएगा। पर उस श्रृंगाटक मर्म पर ध्यान कैसा जाए एग्जामिनर का, तो उसको अंडरलाइन करना चाहिए। पर आपने नासा ही शीर्षो द्वारम को भी अंडरलाइन कर दिया, फिर श्रृंगाटक इतने सारे अंडरलाइन कर दिए, तो उसका ध्यान आपके श्रृंगाटक मर्म पर नहीं जाएगा, क्योंकि नासा ही शीर्षो द्वारम लगभग सभी लिखने वाले हैं नस्य की कार्मुकता में। और श्रृंगाटक मर्म अगर आप एक्स्ट्रा लिख रहे हो या फिर आप स्वमत में लिख रहे हो कि ये जो है ये श्रृंगाटक मर्म से काम करता है, तो उसको आराम से अंडरलाइन करना है आपको, इसलिए अंडरलाइन चलती है। नेक्स्ट, स्टिल रीड ऑल द इंस्ट्रक्शन बिफोर एग्जामिनेशन। जो मैंने आपको बताया कि अंडरलाइन करना है, फिर भी एग्जामिनेशन के टाइम पे, फर्स्ट पेपर के टाइम पे जो आपको आंसर शीट मिलती है, आंसर शीट में एक बार इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेना, अंडरलाइन चलती है या नहीं चलती है। मेरे हिसाब से अंडरलाइन चलती है, फिर भी रूल्स जो है वो हर साल चेंज होते हैं, इसलिए एक बार इंस्ट्रक्शन को एक ही बार पढ़ना है, नेक्स्ट पेपर को पढ़ने की जरूरत नहीं क्योंकि इंस्ट्रक्शन बदलने वाले नहीं है। इसलिए एटलीस्ट फर्स्ट पेपर के दिन तो भी इंस्ट्रक्शंस आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। सो ये हमारा एक स्लाइड होगी। कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हाउ टू राइट द श्लोक। प्रॉब्लम ये है कि कुछ स्टूडेंट को श्लोक अच्छे खासे याद है, पर उनको श्लोक को लिखना कैसे ये पता नहीं, श्लोक को हाईलाइट कैसे करवाना है, श्लोक तक एग्जामिनर का ध्यान कैसे आकर्षित करना है, ये प्रॉब्लम आ जाते हैं हमारे पास। इसलिए डिस्पाइट ऑफ राइटिंग सो मेनी श्लोक्स वी डिडंट गेट दैट मच मार्क्स विच वी हैव एक्सपेक्टेड। इसलिए श्लोक को लिखने का भी कुछ तरीका होता है, वो भी हम देखेंगे। फर्स्ट पॉइंट जो इसमें, कीप वन लाइन अबव एंड वन लाइन बिलो ब्लैंक, ये हम डिटेल में देखने वाले, सिर्फ इसको रीड करेंगे अपन। फर्स्ट, राइट श्लोक इन डबल इनवर्टेड कॉमा। नेक्स्ट, यूज इटालिक फॉन्ट व्हाइल राइटिंग द श्लोक। डोंट राइट ऑल द लाइन्स ऑफ श्लोक्स इन वन अलाइनमेंट। अब ये जो चारों पॉइंट बताया है, ये चारों पॉइंट के लिए मैंने आपको नीचे एक श्लोक लिख के दिखाया है। नाउ फर्स्ट पॉइंट था कीप वन लाइन अबव एंड वन लाइन बिलो ब्लैंक। जैसे आप अगर थ्योरी लिख रहे हो, यहां से आपने थ्योरी लिखना शुरू कर दिया और यहां तक आ गए, ये डोंट राइट ऑल द लाइन्स, ये अगर आपकी थ्योरी का लास्ट लाइन होगी, तो ये एक दो लाइन छोड़ देना। ये देखिए उसके नीचे की एक लाइन और उसके नीचे की एक लाइन और छोड़ दी है, ये एक दो लाइन छोड़ देना। सिमिलरली आपका श्लोक यहाँ खत्म हो गया चरक चिकित्सा 16 सा, तो इसके नीचे की दो लाइन छोड़ देना और फिर आगे का मैटर लिखना। इसकी वजह से एग्जामिनर का ध्यान जो है वो एग्जैक्टली आपके श्लोक के पास जाएगा, क्योंकि ऊपर की दो लाइन खाली है, नीचे की दो लाइन खाली, तो उसका एरिया अच्छा खासा ऑक्यूपाई हो गया है, तो ऑब्वियसली हमारी आई साइड जो है वो ऐसी जगह पर स्टिक हो जाती है। इसलिए एक लाइन ऊपर एक लाइन नीचे छोड़ देना। राइट श्लोक इन डबल इन्वर्टेड कॉमा। देखिए आप यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा लिखा है, सो दिस इज डबल। अब ये बताइए डबल इन्वर्टेड कॉमा निकालने को कितना टाइम लगता है? हार्डली फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, और इसका इम्पैक्ट बहुत ज्यादा अच्छा आता है। श्लोक लिखने के बाद में वन लाइन लिखो, दूसरे लाइन के नीचे दो लाइन खींचो, तीसरे लाइन के नीचे फिर एक लाइन खींचो, चौथे लाइन के नीचे फिर दो लाइन खींचो, सो एक दो ऐसी लाइन अगर खींचोगे, इंप्रेशन आप खुद देखिए श्लोक कितना इंप्रेसिव दिख रहा है। करना कुछ नहीं, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड का काम है। डबल इनवर्टेड कॉमा एक लाइन दो लाइन, डबल इनवर्टेड कॉमा एक लाइन, हम वो एक लाइन दो लाइन लिखना भूल जाते हैं, इसलिए ध्यान रखेंगे। यूज इटैलिक फॉन्ट व्हाइल राइटिंग द श्लोक। इटैलिक फॉन्ट उन लोगों के लिए जो नॉर्मल लिखते हैं, जैसे कीप वन लाइन बिलो वन लाइन अबव वन लाइन बिलो, जो फॉन्ट में सीधा लिखा है, तो श्लोक लिखते वक्त टेढ़ा लिखना ताकि ध्यान जाएगा। पूरा पेपर सीधे में लिखा है, श्लोक ही बराबर टेढ़े में लिखा, तो श्लोक की तरफ ध्यान जाएगा। जो लोग लिखते ही इटैलिक फॉन्ट में है, उन्होंने श्लोक सीधे फॉन्ट में लिखना। ये क्यों? अट्रैक्शन
क्रिएट करने के लिए कि पूरा पेपर इटैलिक में दिख रहा है, ये कुछ तो भी सीधा है, मतलब ये क्या है, श्लोक है। एक बार एग्जामिनर को समझ गया कि इसने श्लोक इटैलिक में लिखे, तो आप जहां जहां इटैलिक फॉन्ट रहेगा उसको आराम से आपका श्लोक दिख जाएगा। आपको श्लोक दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने सर इतने सारे श्लोक लिखे, उनको अपने आप पेज पलट गया तो आपका श्लोक ही सबसे पहले दिखने वाला है। क्यों? क्योंकि फॉन्ट अलग है। जैसे चार काले बॉल्स रखे और उसमें एक पीली बॉल रखी है तो पीली बॉल जल्दी दिखेगी, इसलिए श्लोक इटैलिक फॉन्ट में लिखना है। क्यों? क्योंकि आप इतनी मेहनत से श्लोक याद कर रहे हो, इतनी मेहनत से श्लोक लिख रहे हो, पर वो अगर दिख ही नहीं रहा है तो क्या फायदा उसका लिखने का, ठीक है। और उसके बाद डू नॉट राइट ऑल द लाइन्स ऑफ श्लोक इन वन अलाइनमेंट। वन अलाइनमेंट मतलब ये समुदीर्णम यदा पित्तम हृदय समस्तितम। वायुना, वायुना ये समुदीर्ण के नीचे नहीं होना चाहिए, वायुना थोड़ा सा पीछे होना चाहिए। फिर थर्ड लाइन फिर समुदीर्ण के पीछे आएगी, फोर्थ लाइन जो वायुना की तरफ चलेगी। सो एक अलाइनमेंट नहीं है, ऐसा सीधा नहीं लिखा है हमने, एक लाइन सीधी फिर दूसरी लाइन लिखते वक्त थोड़ा डिस्टेंस देके लिखा है। जैसे आप कंप्यूटर पे देखते टैब दे देते अपन या स्पेस बार दे देते, वैसे आपको अलग अलग अलाइनमेंट्स में लिखना है। देखिए अब ये श्लोक इंप्रेसिव दिख रहा है, जल्दी से समझ रहा है। अब इमेजिन कीजिए इस श्लोक में एक और पॉइंट आपको ऐड करना है, ये वाला रेफरेंस। जैसे आप संदर्भ ऊपर लिख रहे हो, आपने संदर्भ ऊपर लिख दिया तो हर श्लोक के नीचे वही तो संदर्भ कॉपी पेस्ट करना है, कितना टाइम लगेगा, एक सेकंड, पर वो श्लोक कंप्लीट दिखेगा। इटैलिक फॉन्ट दिखेगा, डबल इन्वर्टेड कॉमा दिखेंगे, हैश दिखेंगे, लाइंस दिखेगी, उसके बाद वो अलाइनमेंट दिखेगी और आपका रेफरेंस दिखेगा। सो एक एक सेकंड का काम है, वही रेफरेंस को कॉपी पेस्ट मारना है, वही रेफरेंस को कॉपी पेस्ट मारना है, इसलिए रेफरेंस लिखो। सो दिस शुड बी द क्राइटेरिया ऑफ राइटिंग श्लोक इन योर पेपर। पॉइंट क्लियर? कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, हाउ टू ड्रॉ दिस फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट निकालना है तो उसको कैसे निकालना है, फ्लो चार्ट मीन्स ट्री डायग्राम। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट डू नॉट ड्रॉ फ्लो चार्ट इन लैंडस्केप मोड। लैंडस्केप मोड मतलब आपका अगर ऐसा पेज है और आपको ऐसे लिखना है, कुछ बच्चे क्या करते हैं उस पेज को आड़ा कर देते हैं और फिर लिखना शुरुआत करते हैं। सो लैंडस्केप मोड में नहीं लिखना है, मतलब इधर से नहीं लिखना है, यहां नहीं लिखना है आपको श्लोक का नाम, यही लिखना है आपको फ्लो चार्ट बनाते हो। मैं आपको उसका एग्जाम्पल दूंगा, उसका टेंशन मत लो। सो डू नॉट राइट, डू नॉट ड्रॉ द फ्लो चार्ट इन लैंडस्केप मोड। नेक्स्ट पॉइंट इज डोंट ड्रॉ फ्लो चार्ट कंबाइनिंग टू पेजेस। किसी किसी स्टूडेंट को लगता है कि ये फ्लो चार्ट बहुत बड़ा जाएगा तो लेफ्ट और राइट पेज दोनों में फ्लो चार्ट निकालना शुरू करता है, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग टेक्निक। आपको एक ही पेज में निकालना है, लैंडस्केप मोड में नहीं निकालना है, दोनों पेज कंबाइन करके नहीं निकालना है। यूज थिक डार्क बॉल पॉइंट पेन टू ड्रॉ इट। आप जो लिखने वाले हो, आप जो पूरा पेपर जिस पेन से लिखने वाले हो, उस पेन की जो नीप है उससे जाड़ी नीप वाला एक पेन आपको कैरी करना है। अगर आप ब्लू पेन से लिख रहे हो तो ब्लू बॉल पेन जिसका जो पॉइंट है वो ठीक रहेगा, जाड़ा रहेगा, ऐसा आपको यूज करना है। साथ साथ में आपकी स्केल तो रहेगी ही रहेगी, ठीक है। इसका एप्लीकेशन नेक्स्ट लाइन में हम देखने वाले हैं। उसके बाद में ड्रॉ इट इन द सेंटर ऑफ द पेज, बिल्कुल सेंटर ऑफ द पेज में निकालना है। जैसे अगर आपको व्याधि के प्रकार लिखना है तो आप व्याधि के प्रकार इसे लिखेंगे, हम एक एग्जाम्पल देखेंगे उसका। दिस इज द एग्जाम्पल, देखिए जैसे व्याधि प्रकार है, आपने पेज के सेंटर में लिया, ये व्याधि प्रकार को यहां नहीं लिखना है ऐसा, दिस इज कॉल्ड एज लैंडस्केप मोड। इस व्याधि प्रकार को उल्टा करके यहां नहीं लिखना है, ये लाइन पे नहीं लिखना है व्याधि प्रकार, दिस इज कॉल्ड एज लैंडस्केप मोड। लैंडस्केप मोड में आपका फ्लो चार्ट कभी भी नहीं आएगा। और अगर ये लेफ्ट पेज है और इसके बाजू में राइट पेज है तो लेफ्ट और राइट को कंबाइन करके भी ज्वाइंट व्याधि प्रकार नहीं लिखना है। आपको जो सिंगल पेज मिला है उसी पेज पे, इमेजिन दिस स्क्रीन एज योर सिंगल पेज जिसपे आप लिख रहे हो, उसी पेज पे व्याधि प्रकार सेंटर में आएगा और इस तरह से आपको फ्लो चार्ट बनाना है। जैसे अगर व्याधि के प्रकार तो एकविध व्याधि है, द्विविध व्याधि है, त्रिविध, चतुर्विध, ऐसे अष्टविध व्याधि है, तो आपको फ्लो चार्ट निकालना है। फ्लो चार्ट निकालने का दूसरा तरीका ये भी है, व्याधि प्रकार ही बताया मैंने आपको, और वो ऐसा देखिए सेम फ्लो चार्ट नीचे है बट द टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन इज चेंज्ड। कौन सा व्याधि प्रकार का फ्लो चार्ट आपको अच्छा लग रहा है, बट ऑब्वियसली नीचे वाला, वाई, दिखने में अच्छा दिख रहा है। अब इमेजिन कीजिए ये जो मैंने आपको स्लाइड दिखाई है, इस स्लाइड में मैंने अलाइनमेंट से लाइन खींची है, उसके बाद मैंने जो एकविध, द्विविध, त्रिविध, चतुर्विध लिखा है, ये मेरे जो फॉन्ट्स है ये कंप्यूटर जनरेटेड फॉन्ट्स है, ऐसा ही आपका हैंडराइटिंग होगा क्या? अगर आप यही फ्लो चार्ट आपके एक पेज पे निकाल के देखो बाद में, तो आपको पता चलेगा कि आपने खिचड़ी कर दी है, बहुत पास पास में लिखा हुआ है और ये स्क्रीन का पेज भी बड़ा है इसलिए उतना लिखने के लिए मेरे पास चांस मिल गया, पर अगर ये आप खुद लिखोगे तो खिचड़ी हो जाएगी। अब ये जो नीचे का पॉइंट है व्याधि प्रकार, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, आठ प्रकार है पर एक एकविध नीचे है, द्विविध थोड़ा सा ऊपर है, त्रिविध नीचे है, चतुर्विध थोड़ा सा ऊपर है, दिखने में अच्छा दिख रहा है। हेंस फर्स्ट जो टाइप है फ्लो चार्ट निकालने का, दैट इज रॉन्ग टाइप। रॉन्ग रॉन्ग इन द सेंस इट डजंट गिव दैट इंप्रेशन, हेंस इट इज रॉन्ग। एंड
द नेक्स्ट जो सेकंड पार्ट है दैट इज राइट, तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे आपके अगर और तीन चार पॉइंट भी आ गए, अब इमेजिन कर लिया आपने यहाँ पे एक और पॉइंट आया, तो आप यहाँ पे लाइन खींच के यहाँ पे भी लिख सकते हो, तो खिचड़ी नहीं दिखेगी, कंजेस्टेड नहीं दिखेगा, कंजेस्टेड नहीं दिखेगा, पेपर आपका आराम से एग्जामिनर की आंखों को अच्छा लगेगा, आराम से मार्क्स चले जाएंगे, आधा मार्क तो छूट ही जाता है। हेंस दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। नाउ हाउ टू ड्रॉ द डायग्राम्स, श्लोक देख लिया हमने, फ्लो चार्ट देख लिया, अब डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है वो उसके लिए भी कुछ इंस्ट्रक्शन है वो देखेंगे हम। फर्स्ट इंस्ट्रक्शन वुड बी ड्रॉइंग डायग्राम इज मोस्ट इंप्रेसिव थिंग। आप कितने भी श्लोक लिख लो, कितने भी फ्लो चार्ट निकालो, डायग्राम देखने के बाद में जो खुशी मिलती है आप खुद ही देख लीजिए। आपके पास में भी किताबें होंगी, उस किताब में श्लोक है, उस किताब में फ्लो चार्ट है, पर आपका उतना ध्यान वहां नहीं जाता जितना ध्यान फटाक से डायग्राम दिखी, अरे वाह डायग्राम दिखी, आराम से इजिली समझ जाएगा। हेंस इट इज द मोस्ट इंप्रेसिव थिंग। तो डायग्राम आपको निकालनी है, जहां जहां डायग्राम निकालने का मौका मिला वहां वहां डायग्राम निकालनी है। मेरे हिसाब से जैसे अगर एनाटॉमी का पेपर है तो हर जगह डायग्राम आनी चाहिए, इट माइट बी अ 3 मार्क्स क्वेश्चन, 5 मार्क क्वेश्चन और 15 मार्क्स क्वेश्चन, हर जगह पे डायग्राम आनी चाहिए। द्रव्यगुण का क्वेश्चन आ गया, द्रव्यगुण के क्वेश्चन में फॉर एग्जांपल ये आ गया, अर्गवद आ गया, तो क्या करना है, अर्गवद का पेड़ और पत्तियां निकालना है, पर डायग्राम निकालना जरूरी है, इंप्रेशन अच्छा जाता है। डायग्राम निकालने का दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इट यूजेस मोर स्पेस। तो आपको जो 15 मार्क का जो क्वेश्चन है वो 6 पेजेस अगर लिखना है तो पूरा का पूरा अगर आप थ्योरी लिखोगे तो 6 पेज लिखते लिखते 1 घंटा चला जाएगा, पर अगर बीच में आप डायग्राम निकालोगे तो डायग्राम कम से कम 15-20 लाइन खा जाएगी वहीं। तो इट इज स्पेस ऑक्यूपाइंग बट इट इज सेल्फ डिस्क्रिप्टिव। अगर आप डायग्राम निकालो और उसको बाद में नीचे डिस्क्राइब करो तो कोई जरूरत नहीं है डायग्राम को डिस्क्राइब करने की, वो सेल्फ डिस्क्रिप्टिव है, उसका भी हम एग्जाम्पल देखेंगे, डोंट वरी। नेक्स्ट इज यूज पेन टू ड्रॉ इट इंस्टेड ऑफ पेंसिल। बहुत स्टूडेंट क्या करते हैं, पेंसिल कैरी करते हैं डायग्राम निकालने के लिए, फिर पेंसिल से अगर ये लाइन अगर बराबर से नहीं आई तो फिर उसको रबर से मिटाते हैं, फिर अच्छे से लाइन निकालते हैं, वो फिर लाइन नहीं आती, फिर रबर से मिटाते हैं, इसमें आपका टाइम कितना कंज्यूम हो रहा है। पर अगर आपने एक बार पेन से लाइन निकाल दी, अगर वो गलत भी निकली इट इज फाइनल, तो आप उसी में कुछ ना कुछ चेंजेस करोगे, पर अगर पेंसिल से निकालोगे तो रबर से खोदना ही पड़ेगा, उसको मिटाना ही पड़ेगा बार बार, टाइम कंज्यूम हो जाएगा आपका, इसलिए पेन यूज करना है। Why pen use करना है? Because we are not giving drawing exam. Examiner ये नहीं देखने वाला क्या बढ़िया डायग्राम है, अरे क्या बोगस डायग्राम है, वो ये देखने वाला डायग्राम निकल गई उसके nomenclature हो गए ना, then it is okay. क्योंकि हम drawing exam नहीं दे रहे हैं कि हमें बराबर हार्ट बोलने के बाद में एग्जैक्ट हार्ट का शेप आना ही चाहिए। 4 चेम्बर दिख गए, सुपेरियर इन्फेरियर वेना क्या दिख गई, पल्मोनरी आर्टरी दिखी, 4 पल्मोनरी वेन दिख गई, काम खत्म। ड्रॉइंग एग्जाम अगर देते तो फिर डिटेल्स में जाना पड़ता, इसलिए हम ड्राइंग एग्जाम नहीं दे रहे। सो पेंसिल की बजाय पेन यूज करना है, बट टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड। उस ड्राइंग की आपको प्रैक्टिस भी करना है घर बैठे बैठे, ऐसा नहीं कि पहले डायग्राम डायरेक्ट पेपर में ही निकाल रहे हो, दैट इज ऑल्सो रॉन्ग, कि डायरेक्ट MF हुसैन बन गए उसी वक्त, नहीं, उसको आपको बार बार प्रैक्टिस करते रहना है। एनाटॉमी के बच्चे लीवर निकाल के देखेंगे बार बार, स्टमक इसोफेगस GIT निकाल के देखो बार बार, ब्रेन निकाल के देखो बार बार, ये आप बार बार करो तो आपको वहां पे पेंसिल की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हेंस यूज पेन। एंड द लास्ट पॉइंट इज नॉमेनक्लेचर मस्ट बी क्लियर। नॉमेनक्लेचर करते वक्त बच्चे इतनी खिचड़ी कर देते हैं तो समझते हैं कि ये नाम उसने कहाँ दिया है, इसलिए नॉमेनक्लेचर भी क्लियर होना चाहिए। इसका एग्जाम्पल मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में देखता हूँ। कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, दिस इज देयर आर डिफरेंट मेथड्स ऑफ नॉमेनक्लेचर। देखिए हमने क्या किया, ये जो पेज है इस पेज के सेंटर में हमने हार्ट निकाला है। अब देखिए ये जो हार्ट, जैसे मैंने आपको बताया श्लोक के ऊपर की 2 लाइन और नीचे की 2 लाइन खाली होनी चाहिए, ये हार्ट के ऊपर की 2 लाइन आपने अगर यहां से लिख दिया, उसकी 2 लाइन छोड़ के फिर डायग्राम निकालो, और डायग्राम निकल गई तो 2 लाइन छोड़ के फिर उसका डिस्क्रिप्शन लिखो। कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ हार्ट निकालते हैं और यहीं से लिखना शुरू कर देते हैं यहां से, फिर हार्ट आपका दिखेगा कैसे। इसीलिए नॉमेनक्लेचर करने की कुछ टेक्निक्स है, जिसमें फर्स्ट टेक्निक ये है, ये सुपीरियर वेना क्या हुआ, ये राइट एट्रियम, लेफ्ट राइट वेंट्रिकल, पल्मोनरी आर्टरी, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, ऐसे ही आपको कुछ एग्जांपल देने के लिए 6 पॉइंट्स लिए मैंने, देखा जाए तो बहुत सारे पॉइंट्स है, पर आप खुद देख सकते हैं कि नॉमेनक्लेचर कितना स्मूथिंग दिख रहा है। कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ये जो राइट वेंट्रिकल है, राइट वेंट्रिकल की लाइन यहां से खींचते हैं और ऊपर नाम देते हैं उसका, यहां राइट वेंट्रिकल यहाँ से खींच के क्या करेंगे आप। ऑलवेज रिमेम्बर नॉमेनक्लेचर करते वक्त ये जो लाइनिंग्स है, ये लाइनिंग्स हमेशा ट्रांसवर्स होनी चाहिए। ट्रांसवर्स, देखिए हर लाइन ट्रांसवर्स है,
लेफ्ट वेंट्रिकल को ऐसा नहीं लिखा मैंने कि यहां से लाइन खींच दी ऐसे तिरछी और यहां नाम लिखा, नहीं, ट्रांसवर्स लाइन खींचना है। ये एक मेथड है नोमेनक्लेचर करने की, और दूसरी मेथड सेम हार्ड है, इसको नोमेनक्लेचर करने की सेकंड मेथड ये भी है कि आप वहां नोमेनक्लेचर न करते हुए सिर्फ 1 2 3 4 5 6 लिख दो और फिर नीचे एक्सप्लेन करो 1 क्या था, 2 क्या था, 3 क्या था, ये आप एक्सप्लेन कर सकते हो। दिस इज ऑल्सो डिफरेंट टाइप ऑफ नोमेनक्लेचर। इससे क्या होगा, और आपका पेज जो है और 4-5 लाइन कंज्यूम हो जाएगी। तो दिस इज ऑल्सो, और कैसा है, इमेजिन करो यहाँ से 6 नोमेनक्लेचर करने के लिए साइड है, पर आपके पास अगर ऐसी डायग्राम है जहां पे 10-12 नोमेनक्लेचर करना है तो फिर वो वहां पे खिंचाई दिखेगी। ऐसा करने से हार्ड आपका क्लियर दिख रहा है, 1 क्या है वो देख लेगा, सुपीरियर वेना क्या है, 2 क्या है वो देख लेगा, राइट एट्रियम में इजी जाएगा, इंप्रेशन ज्यादा आएगा। एज दिस इज अ सेकंड मेथड ऑफ नोमेनक्लेचर। सो नोमेनक्लेचर कैसे करना है, इसके हमने 2 मेथड्स देख ली है। नाउ हाउ टू यूज द सिंबॉलिक लेटर्स, जैसे मैंने आपको बताया था स्टार, हैश, स्टार, एरो, ऐसा कुछ यूज नहीं करना है। उसके अलावा, उसके बजाय कैपिटल ए, स्मॉल ए, रोमन 1 2 3 या फिर 1 2 3 नंबर्स यूज करना है, वो कैसे यूज करना है वो हम देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आया है, पांडु के निदान पंचक का वर्णन करें। तो हमने क्या किया, ये क्वेश्चन 1 का सब क्वेश्चन ए है, तो हमने इस मार्जिन में सिर्फ क्वेश्चन नंबर लिखा, क्वेश्चन 1 सब क्वेश्चन ए। सब क्वेश्चन कौन सा था, पांडु निदान पंचक। पांडु निदान पंचक में हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या आएगा, हेतु, पर हमको हेतु नहीं लिखना है, हमको सबसे पहला पॉइंट क्या लिखना है, संदर्भ। अब संदर्भ में चरक चिकित्सा स्थान, सुश्रुत, ये 16-44 लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको याद नहीं है, आप चरक चिकित्सा स्थान, सुश्रुत, उत्तर तंत्र, इतना भी लिख के आ गए तो चलेगा, एक एक्स्ट्रा पॉइंट लिखा आपने बाकी के बच्चों से तो मार्क्स मिलने के चांसेस ज्यादा है। सो संदर्भ, कोई भी क्वेश्चन हो, 3 मार्क का हो, 5 मार्क का हो, 15 मार्क का हो, संदर्भ लिखना है, मतलब लिखना है, इतना भी लिख सकते हैं। आपको पता नहीं ना ये चरक का सूत्र स्थान है कि चिकित्सा है, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, इतना भी लिख के आए चल जाएगा, बट संदर्भ आपको ऐड करना ही करना है। फिर आते हैं हेतु। अब हेतु लिखते वक्त नंबरिंग करो, आप क्या करते हो, व्यायाम कॉमा, लवन आहार कॉमा, मध्य सेवन कॉमा, उष्ण आहार कॉमा, ये कॉमा कॉमा करने से कुछ भी इंप्रेशन नहीं आता। बेटर वे है फर्स्ट व्यायाम, सेकंड अम्ल लवन आहार, थर्ड मध्यादि सेवन, फोर्थ उष्ण तीक्ष्ण आहार। पॉइंट वाइज चल रहे हम, 1 2 3 4 5 6 7। आपको लग रहा है कि आपके 15 हेतु हो रहे हैं, 4-5 यहाँ लिख दो, 4-5 यहाँ लिख दो, अच्छा दिखेगा, इसलिए पॉइंट में जाना है। उसके बाद तीसरा प्रकार आ गया है, अगेन प्रकार, या तो स्मॉल एबीसीडी यूज कर सकते हैं, या 1 2 3 4 यूज कर सकते हैं, या फ्लो चार्ट बना सकते हैं, जैसे हमने व्याधि के प्रकार का फ्लो चार्ट देखा, उस तरह से भी आप फ्लो चार्ट बना सकते हो। संप्राप्ति, संप्राप्ति में श्लोक कैसे लिखना है, हमने उसकी गाइडलाइन देख ली है, क्योंकि यहाँ पे पेज कम था इसलिए मैंने यहाँ पे यहीं पे श्लोक लिख दिया, नहीं तो श्लोक एक लाइन छोड़ के डबल इनवर्टेड कॉमा में अलाइनमेंट जो भी हमने उसके इंस्ट्रक्शन लिखे उसी तरह से आपका श्लोक आना चाहिए। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, पॉइंट समझ रहे हैं। अब इसमें संप्राप्ति में भी संप्राप्ति को एक्सप्लेन पैराग्राफ में नहीं करना है, संप्राप्ति को एक्सप्लेन करना है पॉइंट्स में। समुदीर्णम यदा पित्तम हृदय समुस्थितम, वायुनाम बलिनाम क्षिप्त संप्राप्य दम निर्दश, प्रपन्नम केवलम देहम त्वं मासांतरम आश्रितम, ये सब श्लोक लिख दिया आपने। पॉइंट 1, हेतुओं का नियमित सेवन करने से हृदयस्थ पित्त बढ़ जाता है, खत्म, एक ही लाइन में पॉइंट खत्म हो गया। पॉइंट नंबर 2, बढ़ा हुआ पित्त वायु द्वारा दश धमनी से शरीर में पहुंचाया जाता है। तीसरा पॉइंट, ये बढ़ावा पायु रक्त और त्वक के आश्रय में जाके उनको दग्ध कर देता है। इस तरह से आप पॉइंट में लिखेंगे, थ्योरी में कभी भी नहीं लिखना है। और एक और बात याद रखेंगे, जैसे आप देख सकते हो संदर्भ, हेतु, प्रकार, संप्राप्ति के आगे जो मैंने ये हैश लगा ले है, 2-2-2 हैश बनाए ना, इसके यहाँ कुछ है, यहाँ सिर्फ उसको हेडिंग दिखेगा, संदर्भ है, हेतु है, प्रकार है, संप्राप्ति है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, संप्राप्ति लिखते हो यहाँ से शुरू करते हैं, हेतु का नियमित सेवन करने से हृदय से पित्त बढ़ जाता है, और फिर दूसरी लाइन यहाँ शुरू करते हैं, यही बढ़ा हुआ पित्त दश धमनियों से शुरू, नहीं, आपको ये जो साइड दिख रही है लेफ्ट साइड, संदर्भ, हेतु, प्रकार, संप्राप्ति, आप क्लियर कट देख पा रहे हो कि कौन से पॉइंट्स है, तो वो जगह जो है वो जगह छोड़ देना है आपको। संदर्भ के नीचे की जगह, हेतु के नीचे की जगह, प्रकार के नीचे की जगह, संप्राप्ति के नीचे की जगह में कुछ नहीं लिखना है, सब जो लिखना है वो हैश के इधर लिखना है। सो हैश एक के नीचे एक आने को ना आपके, ऐसा नहीं कि एक हैश यहाँ आ गया, एक हैश हेतु के पास में आ गया, एक हैश प्रकार के पास में आ गया, एक हैश संप्रा, नहीं, देखिए बिल्कुल आप हैश का अलाइनमेंट देखिए, एक के नीचे एक है, एक के नीचे एक है, ये हैश इसलिए भी है कि आपको समझेगा कि इस हैश के इस साइड नहीं जाना है, जो लिखना है इसी साइड से लिखना है, पहली लाइन खत्म होगी, दूसरी लाइन इसके नीचे यहीं से शुरुआत करनी है। सो इस तरह से आपको वो सिंबॉलिक लेटर्स का यूज करना है, समझ रहे हैं आप। क्वेश्चन 1 ए, फिर कैपिटल एबीसीडी, आप जो बड़ा हेडिंग डालोगे वहां कैपिटल एबीसीडी बनाओ, जो छोटे हेडिंग रहेंगे उसमें स्मॉल एबीसीडी, या 1 2 3 4 या रोमन 1 2 3 4 ऐसे आप लिख सकते हो सिंबॉलिक लेटर्स। पर जैसे संदर्भ है तो यहाँ स्मॉल ए देके
फिर आप हेतु में, हेतु का पहला हेतु कैपिटल ए दे रहे हो, दैट इज ऑल्सो रॉन्ग थिंग, दिख नहीं रहा है अच्छे से. सो कैपिटल ए बी सी डी आप जो बड़े बड़े आपके पॉइंट्स है वहां देंगे, जो छोटे छोटे पॉइंट्स है वहां पे आप स्मॉल ए बी सी डी या 1 2 3 4 का इस्तेमाल कर सकते हैं. ठीक है, दिस इज हाउ टू राइट सिम्बोलिक लेटर्स. नाउ ये यहां तक हमने देख लिया कि हमको एल ए क्यू कैसे सॉल्व करना है, उसी तरह से एस ए क्यू भी सॉल्व करना है. ठीक है, जब एल ए क्यू आपके 15 मार्क के 3 खत्म हो जाएंगे, नाउ स्टार्ट योर सेक्शन ए. सेक्शन ए में भी 2 पार्ट होते हैं, 3-3 मार्क के 5, 5-5 मार्क के 6. आपको 5-5 मार्क के ही स्टार्ट करना है. You must start from the 5 marks question. That must is important. And complete it. 5 mark ke question solve kiye na, phir 5 mark ke jab tak 6 nahi likhte, tab tak beech mein 3 mark ka nahi ghusane ka. Agar aapko lag raha hai ki 5 mark ka ye question mujhe utna aa nahi raha hai, uske liye ek page chhod do. Par aisa nahi karne ka ki 5 mark ke 2 likhe, phir 3 mark ke 2 likh diye, phir 5 mark ke wapas repeat kiye. It gives wrong impression. It gives bad impression. So, सेक्शन ए स्टार्ट करना है 5 मार्क के क्वेश्चन से, और जब तक 5 मार्क के क्वेश्चन पूरे कंप्लीट नहीं होते उसको छोड़ना नहीं है. आता नहीं है, एक पेज छोड़ दो, आगे बढ़ो. उसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद आंसर दिस क्वेश्चन इन 2 पेजेस. 5 मार्क का क्वेश्चन आपको ये सामने का पेज और उसके पीछे का पेज, बस इतना ही लिखना है. इससे ज्यादा लिखना ही नहीं है, इससे ज्यादा लिखोगे तो भी 5 में से 5 नहीं मिलने वाले. इसलिए 5 मार्क का क्वेश्चन ये एक साइड अपोजिट करके ये दूसरी साइड इतना ही लिखना है. दिस इज सफिशिएंट फॉर 5 मार्क्स क्वेश्चन. और टाइम देते वक्त जैसे हमने 15 मार्क के लिए 25 मिनट दिए थे, 5 मार्क के लिए 10 मिनट देना है सिर्फ. सो 5 मार्क के अगर 6 सॉल्व करना है तो 10 × 6 60 मिनट्स, एक घंटा. 5 मार्क के 6 कंप्लीट करने के लिए आपको एक घंटा मिलने वाला है, घड़ी लगाई एक घंटे में खत्म होने वाला. सो हर क्वेश्चन 10-10 मिनट लिखना है. और जैसे आप 5 मार्क के खत्म करते हो, नाउ एट लास्ट टेक 3 मार्क्स क्वेश्चन, आंसर दिस क्वेश्चन इन 1 पेज. 3 मार्क का क्वेश्चन सिर्फ सामने वाला पेज, इतना ही आंसर करना है, क्योंकि 3 मार्क के पेज में कुछ ज्यादा एक्सपेक्टेशन रहती ही नहीं है. अब इमेजिन करो कि 3 मार्क के क्वेश्चन में पूछ लिया रक्त पित्त की चिकित्सा वर्णन करो, और आप पूरी चिकित्सा रट के आए हो, और आप रक्त पित्त की 4 पेज लिख रहे हो चिकित्सा, फिर भी आपको 3 में से 3 मार्क्स मिलेंगे क्या? चलो 3 में से 3 ही मिल जाएंगे, पर आपका टाइम वेस्ट हो गया. हेंस रक्त पित्त की चिकित्सा 3 मार्क के लिए पूछी है, 3 मार्क के हिसाब से लिखो. प्रति मार्गम च हरेत रक्त पित्तम, ये लिख सकते हैं आप. सो 5 मार्क का 2 पेज, 3 मार्क का 1 पेज. 5 मार्क के लिए 10 मिनट, 3 मार्क के लिए 5 मिनट. सो 3 मार्क के अगर आपको 5 लिखना है तो 25 मिनट में आपके 3 मार्क के सब खत्म हो जाने को होना. इस तरह से आपको स्पीड रखना है. सो दिस इज फॉर एसएक्यूज, 5 मार्क्स एसएक्यूज, 3 मार्क्स एसएक्यूज. नाउ कमिंग टू द टाइम मैनेजमेंट, जैसे हमने देखा एलएक्यूज जो 15 मार्क के है, इसमें 3 क्वेश्चन होते हैं. हर क्वेश्चन को अगर हम 25 मिनट्स देते तो टोटल हमारे कितने मिनट्स कंज्यूम हो गए? 75 मिनट्स कंज्यूम हो गए. फिर हमने एसएक्यू स्टार्ट किए 5 मार्क के, ऐसे 5 मार्क के हमको 6 एसएक्यू सॉल्व करना है. हर एसएक्यू को हम हर 5 मार्क के एसएक्यू को 10 मिनट दे रहे हैं, टोटल हो गया 60 मिनट. फिर आ रहा है 3 मार्क का एसएक्यू जो हमको 5 सॉल्व करने हैं, 5-5 मिनट हम सबको दे रहे हैं, टोटल हो गया हमारा 25 मिनट्स. सो ये जो हमने टाइम दिया है 75 मिनट्स प्लस 60 मिनट्स प्लस 25 मिनट्स, टोटल हो जाती है 160 मिनट्स. आपका पेपर है 180 मिनट्स का. स्टिल आपके पास 20 मिनट अभी बचे हैं. इस 20 मिनट में क्या कर सकते हैं? जो हमने छोड़े हुए क्वेश्चन से 25 मिनट होने के बाद में वो क्वेश्चन वहीं छोड़ दिया, दूसरा क्वेश्चन ले लिया, उसको कंप्लीट कर सकते हैं. उसके बाद में अगर आपको लगा कि नहीं मेरे 15 मार्क के कंप्लीट हो गए और 3 मार्क का मेरा सब खत्म हो गया, मेरे सारे क्वेश्चंस लिख के खत्म हो चुके हैं, अब मैं क्या करूं? तो जो मैंने आपको बताया कि 3 मार्क का 1 पेज लिखना है, पर आपको लगता है कि हाँ मुझे इससे भी ज्यादा रहा है, आप यू कैन यूज द नेक्स्ट पेज ऑल्सो. सो आपके पास 20 मिनट अभी भी बैलेंस्ड है, और ये जो 20 मिनट है ये बैलेंस्ड होने चाहिए. क्यों? क्योंकि आपको अभी लग रहा है पेपर सॉल्व करते वक्त बहुत डर रहता है मन में, और डर रहते रहते जो आप आज नॉर्मल स्पीड से लिख रहे हो पेपर में वो नॉर्मल स्पीड नहीं आती. वो नॉर्मल स्पीड से भी ज्यादा स्पीड तब होती है जब एग्जामिनर बोलता है लास्ट हाफ एन आवर. पर पहले पहले बिल्कुल आराम से हम क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, और पहला ही क्वेश्चन कुछ लोगों को 40-45 मिनट लग जाते हैं. आपने नोटिस किया होगा खुद का पेपर सॉल्व करते वक्त. इसलिए टाइम मैनेजमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. 160 मिनट में आपका पेपर खत्म हो जाएगा, 20 मिनट स्टिल बैलेंस रहेंगे. इस 20 मिनट्स को आप जो अधूरे क्वेश्चन है अधूरे आंसर से उसको कंप्लीट करने में आप यूज कर सकते हैं. थैंक यू सो मच. दिस इज ऑल अबाउट हाउ टू अप्रोच योर थ्योरी एग्जामिनेशन पेपर.
what are the do's, what are the don'ts, how to write shlok, how to draw a diagram, how to draw a flow chart, how to attempt LAQs, SAQs, and what time you should provide to these questions. This is all about today's session. If any questions, all are welcome. Thank you so much, sir. Please, students, mute yourself for now. Sir, shloka jitna still there. Shloka aate nahi hai, toh phir diagram use karo, flow chart use karo. मैंने क्या बताया, अगर आपने वो स्लाइड देखी होगी, एक मिनट, मैं आई जस्ट गो टू दैट स्लाइड. देखिए इस स्लाइड में का लास्ट पॉइंट देखिए, ट्राई टू ऐड श्लोक और डायग्राम और फ्लो चार्ट, या फिर जिसको श्लोक भी आ रहा है डायग्राम भी. जेल पेन में से कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं है ना उसको? हाँ, तो श्लोक अगर नहीं आ रहे हैं तो उसको डायग्राम में कन्वर्ट करने की कोशिश करो, फ्लो चार्ट में कन्वर्ट करने की कोशिश करो. प्रकार तो आ जाते हैं कभी कभी, प्रकार को फ्लो चार्ट में लेके आ जाओ कि भाई इस व्याधि के पांच प्रकार है, हिक्का के पांच प्रकार है ना, श्वास के पांच प्रकार है, महाश्वास, छिन्न श्वास, तमक श्वास, क्षुद्र श्वास और ऊर्ध्व श्वास, इसको फ्लो चार्ट में ले लो. श्वास क्वेश्चन आया है, डायग्राम क्या निकालनी है, एक इंसान दिखाना है और उसके प्राणवायु को ऊर्ध्व जाते हुए दिखा देना है. सो डायग्राम हमको वहां बनानी है, पर डायग्राम क्यों बनानी है, इट इज इम्प्रेसिव, इट गिव्स इम्प्रेशन कि स्टूडेंट्स को पता है. टाइम कम होने की वजह से ये ज्यादा लिख नहीं पाया. सो अगर श्लोक नहीं आता है, कन्वर्ट करो उस क्वेश्चन को डायग्राम या फ्लो चार्ट में. सर, अष्टांग के पूरे श्लोक याद करने क्या? नहीं, फिर से ये जो आज का सेशन था वो क्या याद करना है क्या याद नहीं करना है इस पर नहीं था, जो याद है उसको प्रेजेंट कैसे करना है उस पर था. आप अभी फर्स्ट ईयर में. सर, अष्टांग में बहुत सारे श्लोक है ना सर, तो पेपर में लिखे कैसे? अगर yes. श्लोक नहीं लिखेंगे तो मार्क्स नहीं आएंगे. yes, मैं वही बता रहा हूँ, आप फर्स्ट ईयर में हो बेटा. हाँ, तो आप अष्टांग में आपको ये तो श्लोक होंगे वात पित्त कफ के. हाँ, है ना, वात का क्षय लक्षण, वात का रुद्रीय लक्षण, वात का स्थान, पक्वाशय, तो कटि शक्ति, श्रोत्रास्थि, स्पर्शन इंद्रियम, ये तो बेसिक श्लोक से. पित्तम पंगु कप पंगु पंगु नमल धातवा, ये तो बेसिक श्लोक से. बेसिक श्लोक तो आपको ऑलरेडी याद होंगे, मैं ऐसा कंसिडर करता हूँ. हाँ, याद है सर. तो ये जो श्लोक है ये कहाँ के है? ये अष्टांग के ही श्लोक से. तत्र हर चीज का आपको श्लोक अगर याद करना है बेटा, तो आपकी आपको स्टार्ट करना है पहले से, जैसे आप सेकंड ईयर में या फर्स्ट ईयर में एंटर करते हो. अभी आई थिंक आपकी एग्जाम है फरवरी में. हाँ, तो आप अगर अभी श्लोक याद करने के लिए बैठ जाओगे तो जो याद है वो भूल जाएगा. तो आप कोशिश ये करना कि जब आप सेकंड ईयर में जाओ तो सेकंड ईयर में आप पहले से श्लोक पढ़ने की तैयारी रखो. अभी मुझे ऐसा लगता है एट दिस वर्ज ऑफ एग्जामिनेशन, कि अब महीना भर भी नहीं रहा एग्जाम के लिए, मुझे लगता है नए श्लोक याद करने से बेटर है डायग्राम्स और फ्लो चार्ट्स पे हम फोकस करें ज्यादा से ज्यादा. सर, ओके सर, थैंक यू. सर, अगर पेज ब्लैंक छूट जाए तो? सर, पेज अगर ब्लैंक छूट जाए गलती से तो उसको आप पूरा टॉप टू बॉटम क्रॉस कर सकते हैं. नहीं सर, अगर आपने क्वेश्चन लिखने के लिए छोड़ दिया पेज, अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा, मतलब एसईक्यू का 5 मार्क का और नहीं आ रहा है क्वेश्चन दिया और लास्ट में भी नहीं आ रहा, तो फिर अगर ब्लैंक छूट जाए तो? एक और बात याद रखेंगे कि जब हम पेपर सबमिट करेंगे हमारे एग्जामिनर को, तो हम एक बार पूरे जो 42 पेजेस एक बार ओवरलुक करके देखेंगे, चलो क्या क्या लिखा है, तो आपको दिख जाएगा ये पेज ब्लैंक है, क्रॉस उसको लाइन खींच दो. सर, समजा आपल्याला एखादा क्वेश्चन येत नसला तर आपण त्याच्या रिलेटेड जर लिहिलं तर आपल्याला मार्क्स मिळतील का सर? हा, जर येत नसला तर तेच करायचं आहे. अटलिस्ट इट इज बेटर टू राईट समथिंग दॅन नथिंग. कुछ तो भी लिख के आओ. अगर अब वो भगवान पे दैव है हमारा, अगर एग्जामिनर को लगा कि नहीं इसने रिलेटेड तो लिखा है, वो मार्क्स मिल जाएंगे, पर हम उस पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते. इमेजिन करो, आपको अगर कोई क्वेश्चन आ नहीं रहा है, वैसे भी उसके मार्क्स गए ही गए, आप उसके रिलेटेड लिख के आ जाओ. अगर नहीं मिले, वैसे भी जाने ही वाले थे, मिल गए तो नसीब है. सर, हॅलो, ते संप्राप्ती तुम्ही फ्लो आपलं पॉइंट मध्ये लिहाय सांगितली, ते आपण फ्लो चार्ट मध्ये लिहू शकतो? बिलकुल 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 लिख सकते, क्योंकि हमने फ्लो चार्ट का एक एक्झाम्पल देते वक्त व्याधी प्रकार का एक्झाम्पल दिया है, तो ये फ्लो चार्ट आप कहीं पे भी यूज कर सकते हो. तो आप संप्राप्ती डिस्क्राइब करने में भी फ्लो चार्ट यूज कर सकते हो, बिल्कुल यूज कर सकते हो.
सर जो अभी क्वेश्चन होते हैं जिसमें पैराग्राफ में आंसर होते हैं, मतलब अभी आधुनिक मत के अनुसार किसी को चीज का एक्सप्लेनेशन करना हो तो वो चीज पॉइंट में कैसे लाते हैं? जैसे एक एग्जांपल दो बेटा, जैसे हार्ट का वर्णन करना है आधुनिक मत के अनुसार। अभी पंचकर्म का जो पेपर आता है, पेपर में आप जो पूछते हो त्रिविध कर्म पूछते हो, उसके बाद में पूछते हैं कि वो एक्ट कैसे करता है, बराबर अनुसार उसका कुछ बताना होता है, तो पॉइंट के हिसाब से मैं बताता हूँ आपको। अब आप कैसा है बेटा, आप पंचकर्म के बारे में पूछ रहे हो ना, मैं आपको पंचकर्म के बारे में ना बताते हुए फर्स्ट ईयर का टॉपिक लेता हूँ, क्योंकि फर्स्ट ईयर के बच्चे भी यहाँ पे ज्वाइन है, उनको पंचकर्म भी नहीं समझेगा। फॉर एग्जाम्पल हार्ट के बारे में पूछ लिया कि हार्ट का वर्णन करो, तो आप ऐसे लिख सकते हो हार्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन, हार्ट हैज फोर चेम्बर्स, नेम ऑफ दोस चेम्बर्स आर दिस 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 दिस, एक एक पॉइंट में आ रहा है, हार्ट इज इंपॉर्टेंट ऑर्गन, सेकंड हार्ट हैज फोर चेम्बर्स, हार्ट इज सिचुएटेड इन मेडियल मेडियास्टेनम, हार्ट सप्लाइज ब्लड टू द बॉडी, एक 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 पॉइंट आ रहा है। हर चीज को आप पॉइंट में कवर कर सकते हो, हर चीज को, मतलब इट इज नॉट अ हाइपरबोल स्टेटमेंट, लेकिन आपको अगर किसी को लव लेटर लिखना है तो उसको भी आप पॉइंट में लिख सकते हो, तो हम पॉइंट में बना सकते हैं उनको। पूर्व कर्म में दो तीन पेज जाते हैं, बराबर कर्म लिखने गए ना तो ज्यादा पेज जाएंगे, तो टाइम मैनेजमेंट नहीं होता। यस यस, ऐसे टाइम क्या करेंगे बेटा, हम ऐसे टाइम क्या करेंगे, सबसे पहले पूर्व कर्म की डेफिनेशन ली थी, सॉरी त्रिविध कर्म क्या है वो लिख दिया, उसके बाद फ्लो चार्ट में आ गए, त्रिविध कर्म इंक्लूड तीन बना दिए, पूर्व कर्म, प्रधान कर्म, पश्चात कर्म। पूर्व कर्म में फर्स्ट पॉइंट क्या आएगा, कोष्ठ परीक्षण, दूसरा क्या आएगा, अग्नि परीक्षण, तीसरा क्या आएगा, स्नेहपान, चौथा क्या आएगा, सम्मति पत्र। एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं, ऐसा आपने वो सब लिख दिए, फ्लो चार्ट बन गया। अब एग्जामिनर अगर मेरे पास में पेपर आया तो मैं क्या करूंगा, अरे इसने सब लिखा है, मुझे पता है कि आपने इसी को आगे जाके एक्सप्लेन किया होगा, तो आपने कोष्ठ परीक्षण लिखते हो क्या लिखना, कोष्ठ मृदु मध्य और क्रूर कोष्ठ में स्नेहपान अल्प मध्यम और अधिक मात्रा में 3-5-7 दिन करना चाहिए, बस हो गई 2 लाइन खत्म। उसके बाद में अग्नि परीक्षण आ गया, अग्नि अनुसार स्नेह की मात्रा बदलती है, तीक्ष्ण अग्नि में स्नेह की मात्रा ज्यादा दे, उत्तरोत्तर अग्नि मानदे हो तो स्नेह की मात्रा कम करे, ये हो गया दूसरा पॉइंट। सम्मति पत्र, रुग्ण को समझने वाली भाषा में उससे सम्मति पत्र ले, हो गई एक एक लाइन आ गई, क्यों, क्योंकि आपने फ्लो चार्ट में उसको सब एक्सप्लेन किया है, एग्जामिनर नोज कि आपके पास टाइम कम है और उसको पता है इस क्वेश्चन को लिखने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगता है और टाइम बाउंड एग्जाम है हमारी, तो वो कंसीडर करता है कि आपने एक एक लाइन में लिखा है। बट अगर कोष्ठ परीक्षण 3 मार्क के लिए आता है तो वहां आपको एक पूरा पेज डिटेल एक्सप्लेन करना पड़ेगा, पर अगर यही 15 मार्क में आ जाता है आप एक एक लाइन आराम से लिख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। सर कोविड मुळे पेपर पोस्टपोन होऊ शकतात का? दैट आई कांट से, दैट इज डिपेंडेंट ऑन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। सर रिसर्च मराठी मध्ये लिहायचं का इंग्लिश मध्ये? सर क्वेश्चन जैसे फॉर एग्जांपल रिसर्च में क्वेश्चन आ गया कि रिसर्च में आज आयुर्वेद में रिसर्च का क्या महत्व है, तो आप हिंदी में लिख सकते हो ना, या फिर रिसर्च के आयुर्वेद में कौन से क्या क्या कर सकते हो, तो आप एक एक सब्जेक्ट ले सकते हो कि भाई शारीरिक रचना में क्या कर सकते हैं, शारीरिक क्रिया में क्या कर सकते हो, तो यहाँ आप लिख सकते हो। बट अगर क्वेश्चन ये आ गया कि सेंट्रल टेंडेंसीज मीन मोड मेडियन लिखिए, उसको क्या हिंदी में लिखेंगे आप? मीन को तो आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, मोड को तो आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया या फिर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व आ गया, तो ये तो आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा। सर आयुर्वेद के आंसर्स हिंदी मराठी और इंग्लिश मिक्स लिख सकते हैं कोई एक आंसर में? हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं ना, जैसे फॉर एग्जांपल आपका एक एनाटॉमी का पेपर है, तो एनाटॉमी के पेपर में क्वेश्चन हार्ट पे आएगा तो इंग्लिश जाएगी, क्वेश्चन गर्भ की मांसानुमासिक वृद्धि पे जाएगा तो मराठी जाएगी। नहीं सर अगर आयुर्वेद है पर उसमें बीच बीच में कोई वर्ड नहीं आता है तो इंग्लिश में लिख सकते कैसे? नहीं वहाँ हो सके तो वो ना करें आप, वो हो सके तो ना करे, पर अगर आ ही नहीं रहा है तो वहां रुक के ना बैठे, कंटिन्यू दे, हो सके तो ना करे। सर पॉइंट्स लिखते समय सर एक लाइन की गैप छोड़ सकते हैं क्या? दो नहीं बेटा, नहीं वो नहीं करना है, ये जो मैंने आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है आपको समझे इसलिए किया है, पर एक एक पॉइंट छोड़ के हर पॉइंट नहीं लिखना है, हर पॉइंट जैसे आप संप्राप्ति में अगर पॉइंट लिख रहे हो तो पहला पॉइंट लिख दिया उसके बाद दूसरा पॉइंट लिखने के लिए एक लाइन छोड़ के नहीं लिखना है, दैट इज रॉन्ग। ओके सर, पर आप डायग्राम के ऊपर 2 लाइन नीचे 2 लाइन फ्लो चार्ट के ऊपर 2 लाइन नीचे 2 लाइन ऐसी छोड़ दें, पर हर पॉइंट में एक एक लाइन छोड़ के नहीं लिखना है। ओके
सर एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन था, एग्जाम के जाते समय के नोट में हम कैसे करते थे बेटा somebody unmute your audio, I am not able to hearing the questions clearly. Yes, go ahead. नीट में हम तो ड्रेस कोड था, जैसे एग्जाम जाते समय यह भी होता है सर, और आधे आधे घंटे में कभी कभार कौन से एग्जाम में टोल बज जाता है एक घंटे बाद, और कुछ घड़ी पहन के नहीं जानी मेटल का राइट तो घड़ी पहन, तो ऐसे कुछ है इस। देखिए बेटा अब अगर ऐसे टाइम पे रूल आ गया कि घड़ी नहीं पहन सकते तो आपके पास एक वॉल वॉच रहेगी, यस वहां आप आपका टाइम देख सकते हो, ऐसा रहा कि आप पानी नहीं ले पाओगे तो वो पानी प्रोवाइड करेंगे, तो जो वो आपको लेने अंदर ले जाने के लिए मना करेंगे वो उनको प्रोवाइड करना पड़ेगा, उन्होंने अगर बोल दिया कि आप एक ब्लैंक पेज नहीं ले जा सकते वो उनको ब्लैंक पेज प्रोवाइड करना पड़ेगा, या फिर आपके आंसर शीट पे ही एक रफ वर्क करने के लिए जगह रहती है वहां कर सकते हो, ठीक है। इफ यू डो नॉट गेट टू अलाउ टू कैरी दिस रिस्ट वॉच यू वुड हैव देयर अ वॉल वॉच। और ड्रेस कोड, ड्रेस कोड आई डोंट थिंक कि ऐसा कोई ड्रेस कोड है, पर फिर भी मैंने बताया ना जैसे इंस्ट्रक्शंस हर साल नए नए बदलते हैं, कोविड के हिसाब से शायद कोई नए इंस्ट्रक्शंस आ गए तो एक बार उसको ओवरलुक कर लेना आप लोग, ठीक है। थैंक यू सर। हेलो सर, काय चीज संबंध जसे की राजेश्मा वगैरे व्याधी त्याचं मॉडर्न मध्ये हे करायचं का सर, सेकंड पार्ट साठी मॉडर्न करायचं असं शक्यतो विचारत नाही आप, म्हणजे आयुर्वेदाच्या एक्झाम मध्ये तरी विचारत नाही की राजेश्माचं मॉडर्न काहीतरी लिहा पर्स्पेक्टिव्ह लिहा, शक्यतो असा पण सर पण आपण ऍडिशनली लिहू शकतो का सर? हा हा, मी म्हटलं ना की आपल्याला मॉडर्न आस्पेक्ट टाकायचा आहे, फक्त जर राजेश्माचे निदान पंचक आणि चिकित्सा विचारलं आहे आणि तुम्ही दोन दोन पेजेस राजेश्माचे दोन पेजेस ट्युबरक्युलोसिस किंवा दिस इज रॉंग, मला विचारला राजेश्मा आहे तर पूर्ण राजेश्मा लिहायचा, एक पाच सात पॉईंट ट्युबरक्युलोसिस वर टाकायचे, पण जर प्रश्न असा आला की राजेश्मा का आधुनिक वर अर्वाचीन के अनुसार वर्णन करे तर मग दोन दोन पेजेस दोघांना डिवाइड होतील। थैंक यू सर। सर जो संदर्भ का क्वेश्चन है वो संदर्भ हमें सिर्फ संहिताओं के सब्जेक्ट्स में लिखना है, मतलब आयुर्वेद पोर्शन में कि एनेट और फिजियो में भी उनका रेफरेंस? जैसे मैंने आपको बताया एनेट मतलब एनेट इन द सेंस एनेट हार्ट अगर आया तो एनेट आयुर्वेद पार्ट। हाँ तो आप मैंने जैसे बताया कि अगर मासानुमासिक वृद्धि आ गई तो मासानुमासिक वृद्धि कहाँ का है रेफरेंस है, ये चरक शारीर स्थान और सुश्रुत शारीर स्थान का रेफरेंस है। हाँ तो सर उसमें चैप्टर का नाम भी इंक्लूड करना है क्या? अगर आपको याद है तो आप इंक्लूड करना, आप खुद होके अभी याद करने की कोशिश ना करो, पर आप चरक शारीर स्थान सुश्रुत शारीर स्थान इतना लिख सकते हो। मैंने आपको ये भी बताया कि अगर ये याद नहीं है कि ये शारीर स्थान में है कि सूत्र स्थान में है तो आप चरक संहिता भी लिख सकते हो, दैट इज आल्सो अ संदर्भ। ओके सर थैंक यू। लिख सकते हो आप सर ऑपरेटिव प्रोसीजर्स अपन फ्लो चार्ट मध्ये लिहू शकतो का सर? फॉर एग्जांपल बेटा हिस्टेरेक्टोमी, हिस्टेरेक्टोमी फ्लो चार्ट में मत लिखिए आप, क्योंकि हिस्टेरेक्टोमी आपको बहुत लंबा लिखना है, आप अगर फ्लो चार्ट में निकाल दीजिएगा तो आपके चार पांच पेज ऐसे ही चले जाएंगे, आपको पेज का शॉर्टेज ना पड़ जाए आगे, तो पॉइंट में लिखिए। संप्राप्ति कैसा है, आपको हार्डली चार पांच चीज लिखना पड़ती है, हेतु सेवन मग दोष प्रकोप सगळ्या शरीरात संचार झाला आणि मग दोषांचा स्थान संचय झाला आणि मग व्याधी झाला, तो ज्यादा से ज्यादा एक पेज जाएगा, पर अगर ऑपरेटिव आप फ्लो चार्ट में लिख रहे हो तो उसके लिए दो तीन पेज चल जाएंगे, एक तो उसका इंप्रेशन बैड दिखेगा कि बहुत ही खाली खाली पेपर दिखेगा उतना दो तीन पेज का, और आगे पेजेस का शॉर्टेज होने के चांसेस है, इसलिए बेटर वे कि पॉइंट में लिखिए आप उसको। हेलो सर, रिसर्च संप्राप्ति फ्लो चार्ट मध्ये लीलानंद संप्राप्ति फ्लो चार्ट मध्ये लीलानंतर पॉइंट मध्ये पण एक्सप्लेन करायचे का? नाही, कुठला तरी एक करा, या तर पॉइंट मध्ये एक्सप्लेन करा किंवा मग फ्लो चार्ट मध्ये लिहा। सर जी रिसर्चची बुकची लँग्वेज आहे ना ती थोडी डिफिकल्ट आहे म्हणजे समजण्यासाठी, तर जेव्हा आपण लिहितो पेपर तो क्वेश्चन असा येतो की स्कोप ऑफ स्कोप ऑफ रिसर्च इन आयुर्वेदा, तो बुकिश की लँग्वेज थोडी हार्ड होती है, तो वहां पे एक्सपेक्टेड रहता है क्या कि हम हमारे अगर आप लोग चाहो तो स्कोप ऑफ रिसर्च इन आयुर्वेदा एंड स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक इन आयुर्वेदा मैं आपका एक अलग लेक्चर ले सकता हूँ, आपका एक एक लेक्चर में आपका 15-15 मार्क के पॉइंट्स कवर हो जाएंगे। ठीक है सर, किस तरह से आपको बुकिश लैंग्वेज बिल्कुल भी नहीं लिखना बेटा, आपको आपके मन से बनाना है, क्योंकि स्कोप ऑफ आयुर्वेदा ये मतलब ये आपको एक वर्चुअल क्वेश्चन पूछा गया है, इमेजिनरी क्वेश्चन है, तो आप आयुर्वेद में रिसर्च का क्या क्या स्कोप होगा ये आपकी लैंग्वेज में आपको लिखना है। बुक की लैंग्वेज काफी हार्ड, बुक की लैंग्वेज कोई सर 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 एक क्वेश्चन प्लीज एट अ टाइम स्कोप मराठी मध्ये लिहू शकतो का? बिल्कुल लिहू शकतो मराठी मध्ये, स्कोप ऑफ आयुर्वेद जर आलं तर तुम्हाला शारीर स्थान तर शारीर स्थान असंच लिहावं लागेल ना, एस एच ए आर आय आर एस टी एच ए असं लिहिण्यापेक्षा शारीर स्थानच लिहा सर। सर दुसरा सर्जरी का जो फाइनल ईयर का जो टॉप सब्जेक्ट है सर्जरी, तो उसमें सर क्वेश्चन आते हैं कि एग्जांपल अपेंडिसाइटिस है तो उसके साइन और सिम्टम्स लिखो प्लस उसकी ऑपरेटिव प्रोसीजर प्री ऑप पोस्ट ऑप और ऑपरेटिव,
तो सर उस वो टाइम पे मैनेज कैसा करें, मतलब क्योंकि इतना सारा लिखना होता है और ऑपरेटिव प्रोसीजर भी इतनी बड़ी होती है, तो वो टाइम पे कैसे करें हम? अगर आप आपका अपेंडिसेक्टोमी का ऑपरेटिव्स, अगर आप कौन सी बुक रेफर करते हो बेटा, शिकोकार आई गेस? हाँ सर, मैं फिलहाल मैं दास में से की थी हूँ, लेकिन दास में भी काफी बड़ा है सर वो। ओके ओके, तो आपको क्या करना है, प्री ऑपरेटिव और पोस्ट ऑपरेटिव जनरली हर ऑपरेटिव का लगभग सेम होता है। जी सर। प्री ऑपरेटिव में हम एनेस्थेसिया देंगे, कंसेंट लेंगे, उसको नींद अच्छे से होने देंगे, उसका बीपी, पल्स, टीपीआर, बीपी सब देखेंगे, जनरली सभी लगभग सब ऑपरेटिव में सेम होता है। जी सर। पोस्ट ऑपरेटिव में ड्रेसिंग, उसके बाद में उसका अच्छा डाइट होना चाहिए, बैलेंस डाइट होने चाहिए, जो अपन लघु सुपाचार लिखते हैं, फिर बाद में उसके सूचर्स कब रिमूव करना है, उसको एंटीबॉडी देना है, ये भी मेरे ख्याल से कॉमन ही रहेगा। जी सर। नाउ क्वेश्चन अराइजेस एट कि प्रोसीजर क्या लिखना है। अब अगर आप नोटिस करो, थोड़ा सा नोटिस करो, तो एब्डोमिनल सर्जरीज जो है, जो भी एब्डोमिनल सर्जरीज है, वहां पे आपका सबसे पहला पॉइंट आएगा इंसिजन का साइट, उसके बाद में आएगा इंसिजन का साइज, SIZE, पहले साइट कौन सा, फिर कितने साइज का लेना है, और फिर अगर आप धीरे धीरे अगर नोटिस करो तो पहले स्किन है, फिर फेसिया है, फेसिया ऑफ स्कार्पा है, फेसिया ऑफ कैंपर है, फिर बाद में आप अगर अंदर जाएंगे तो फिर एपोन्यूरोसिस है, फिर ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस है, फिर इंटरनल, ये सेम ही है एब्डोमिनल प्रोसीजर्स के लिए, लगभग सेम ही है, लगभग एग्जैक्ट नहीं, क्योंकि जैसे आपने पूछा कि इतने ऑपरेटिव हम याद कैसे करें, तो एक उसका थोड़ा सा एक फंडा बना लीजिए कि किस तरह से, अगर पेट को काटना है तो स्किन कटेगी ही, स्किन के बाद फेसिया कटेगा ही, उसके बाद मसल है तो मसल कटेगी ही। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर मसल का नाम टाइम पे याद नहीं आ रहा है ये कौन सी मसल है, तो वहां ऐसा लिख सकते हैं, टेक अ डिसीजन इन द पैरेलल डायरेक्शन ऑफ द मसल फाइबर्स, मसल के फाइबर जिस डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन में आप इंसिजन ले, नॉट इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन, इतना आप लिख सकते हैं। मसल का नाम अगर याद आ नहीं रहा है तो याद आने के लिए तो ऐसा आप एक जनरल फॉर्मेट बना सकते हैं। ओके सर, थैंक यू सर। रिसर्च मध्ये जर एथिक्स वर क्वेश्चन आला तर फरक घेतले होते की इंग्लिश ये किसका है, आप ऑडियो म्यूट कर दीजिए, आपका हवा आ रही है बहुत, हाँ तो सब सुनने नहीं आ रहा। हाँ प्लीज कंटिन्यू बेटा। सर रिसर्च का क्वेश्चन था एथिक्स ऐसे क्यों, तो तथा दिस पल्लवी हु इज आस्किंग द क्वेश्चन। ओके कम ऑन, गो अहेड बेटा। सर जर रिसर्च का एथिक्स पर क्वेश्चन असेल एथिक्स, आई एम नॉट गेटिंग योर वॉइस सर, रिसर्च का क्वेश्चन असेल एथिक्स वर एस ए क्यू, तर त्याचा आंसर मराठीत लिहू शकतो की फक्त इंग्लिश मध्ये सेम? जर तुमच्या बुक मध्ये जर इंग्लिश मध्ये आहे देन इट इज बेटर टू राईट इन इंग्लिश, बिकॉज एथिक्स इन रिसर्च हा जनरली इंग्लिशचा क्वेश्चन आहे। व्हेन इट कम्स टू स्कोप ऑफ रिसर्च इन आयुर्वेदा देन ओनली यू कॅन राईट, यू शुड राईट इट इन मराठी और इन युअर रिजनल लँग्वेज, बट व्हेन इट्स कम टू अ पर्टिक्युलर रिसर्च टॉपिक लाईक मीन मोड मेडियन और एथिकल कमिटी और एथिक्स, देन इट वुड बी बेटर टू राईट इन इंग्लिश। ओके सर। सर मॉडर्न एक्सपेक्ट में भी रेफरेंस ऐड करने की नीड होगी क्या? नहीं नहीं बेटा, वहां जरूरी है आयुर्वेद के पॉइंट्स में, क्योंकि मॉडर्न की कोई पर्टिकुलर संहिता नहीं, वो बहुत सारी बुक्स है, कहां से देखेंगे? यस सर। सो इट है ना, संदर्भ जो है वो सिर्फ हम संहितोक्त जो क्वेश्चन है उस पर ही लिखेंगे। ओके सर, क्वेश्चन पेपर मध्ये बरेचदा आयुर्वेदिक आणि काही मॉडर्नचे पण क्वेश्चन विचारले जातात, तर आन्सर शीटच्या ज्या फ्रंट पेजला जे मेंशन असतं लँग्वेज मला असं वाटतं असं आता लिहिण्याची गरज नाही राहत, ऑलरेडी ते लिहून आले असतं की स्वतःला लिहावं लागतं। आमच्या वेळेस होतो, आमच्या वेळेस होतो, आम्ही कॉल करतो ना, मग आम्हाला घ्यायला बरोबर कारण तिथे बरेचदा कन्फ्युजन होत। आई थिंक आपको आपके जो आंसर शीट में आपकी तरफ से कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं होती है, ना ही नंबर, ना ही आपके वो रोल नंबर, ना ही आपकी कोई लैंग्वेज, आई थिंक सो, जितना मुझे पता है, पर अगर होगा तो मराठी ही लिखना पड़ेगी आपको, अगर आप मराठी में पेपर लिख रहे हो तो, दो यू आर एडिंग इंग्लिश इन दैट, बट आपका मैक्सिमम पेपर मराठी में रहेगा तो आप मराठी लिखेंगे वहां पे। ओके ओके थैंक यू। हेलो सर,
मग ते एक्झाम सेंटर मध्ये रोल नंबर नुसार बसवतात म्हणजे आपला समजा माझा रोल नंबर 1 आहे तर मग अगोदर पहिल्या बेंचवर असतं का म्हणजे असं थोडं रँडमली असतं त्यांच्यानुसार ते बेटा तुला तुला एक्झाम सेंटर मध्ये जाऊन समजा I think I request all the participants that ask only question related to how to write paper. This is a technical thing that will be, you know, organized by that center or that, you know, college. Asa prashna. Okay, okay, sir. Thank you. Oh, sorry. Sorry. Thank you. Thank you. Hello, sir. तो मजा घेत असेल आपली तर ठीक आहे चालते मजा मजा आली चालेल हॅलो सर काय चिकित्साचे पेपर मध्ये आपण चिकित्सा लिहिताना फॉर्मॅट कसा असायला पाहिजे मला थोडस इलॅबोरेट करा एखादा एक्झाम्पल देऊन जसं आपण राजक्षमाची चिकित्सा लिहिताय तर पहिले म्हणजे शोधन शमन चिकित्सा आपण कधी कधी मिक्स करून टाकतो तर ते कसं फॉर्मेट असायला पाहिजे ऑलवेज ऑलवेज स्टार्ट विथ शोधन ऑलवेज स्टार्ट विथ प्रिन्सिपल ऑफ द ट्रीटमेंट देन स्टार्ट विथ शोधन चिकित्सा शोधन में भी वमन विरेचन बस्ती नस्य रक्तमोक्षण ये सिक्वेंस रखिए उसके बाद शमन चिकित्सा लिखने के बाद में भी आहार विहार पथ्यापथ्य ये आपको ऐड करना चाहिए हेलो सर उसके बाद में एक और पॉइंट कंप्लीट करता हूँ जैसे आप लिखते हो बस्ती कि आपने अगर लिख दिया कि एक्स वाई जेड व्याधि आया है और उसमें आपको बस्ती लिखना है तो आपको वहां एग्जैक्ट लिखना पड़ेगा दशमूल अस्थापन बस्ती इतना ml या फिर धनवंतर तेल या नारायण तेल अनुवासन बस्ती इतना ml हम क्या करके आते हैं बस्ती कौन सी बस्ती किसकी बस्ती कितनी बस्ती वो लिखते ही नहीं है तो इट इज बेटर टू राइट बस्ती का नाम उसके बाद उसका डोज एम्प्टी स्टमक अगर नीरो बस्ती है तो अनुवासन बस्ती है तो उसका एक आधा ड्रग का नाम नारायण तेल है धन्वंतर तेल है बहुत सारे तेल है उसके बाद में उसका डोज और आफ्टर मील ऐसा लिख सकते हो तो आपको ज्यादा इंप्रेशन पड़ेगा आपके लिखने पे हेलो सर हेलो प्लीज गो अहेड बेटा सर मला ना मी आता फोटोकॉपी बोलवलेली आहे सर मागच्या पेपरच्या वेळेस आणि माझा पेपर ओर ऑल चांगला होता सर पेपर पण तरी पण सर मला मार्क्स नाही आले तुम्हाला तुम्हाला तो पेपर जर पाठवायचा असेल तर कशावर पाठवा लागेल व्हॉट्सअपवर पाठवलं पण तुला लक्षात आलं का बेटा मी काय म्हटलं आपण किती लिहिलं तर आपण आपण एक्झामिनरची मेंटॅलिटी चेंज म्हणजे त्यावेळेसची त्याची त्यावेळेसची मेंटल कंडिशन आपण चेंज नाही करू शकत स्टील यू सेंड मी दॅट पेपर आय लुक इन टू दॅट आणि मी त्याच्यात काही गाईड करू शकेल तुला तर मी अजून गाईड करतो त्याच्यात सर आता व्हॉट्सअप नंबर कुठे मिळेल सर आपला एक तुम्ही जर नोटीस केलं असेल तर स्टार्टिंगला माझा नंबर आहे इकडे बघा सगळ्यात शेवटी किंवा डॉक्टर अमोल तुम्ही चॅट बॉक्स मध्ये टाकून द्या तुमचा नंबर की आम्ही टाकून देऊ का इथे आपण ग्रुपवरही टाकू शकतो सध्या याचा तुम्ही स्क्रीनशॉट काढून घ्या बिलकुल बिलकुल याच्यावर आहे स्क्रीनशॉट काढून घ्या तुम्ही आणि मग तुम्हाला काही क्वेरी असेल तुम्ही विचारू शकता हॅलो थँक्यू सर थँक्यू सर हॅलो सर हा सर तुम्ही आता जे काय चिकित्सा सांगितलं ना की आपल्याला ते ड्रग्ज वगैरे पण लिहावं लागतील सर एखाद्या ड्रग्ज वगैरे नाही आठवले आणि आपण बस्ती वगैरे विरेचन किंवा नश्य अशा टाइप मध्ये जरी लिहिलं तर मार्क्स मिळू शकतील का मार्क्स मिळतात बेटा बिलकुल मार्क्स मिळतात त्यात प्रॉब्लेमच नाही पण मला सांग ना निरो बस्तीचे चार नाव लक्षात ठेव अनुवासन बस्तीचे चार नाव लक्षात ठेव वमन द्रव्य चार लक्षात ठेव मदन फळ तर तुला माहितच असेल विरेचन द्रव्याचे चार लक्षात ठेव हरित की तर तुला माहिती आहे इच्छावी तुला माहिती आहे अभया तुला माहिती आहे असे चार चार नाव लक्षात ठेवून घ्या जास्तीत जास्त वमन तुला किती ठिकाणी लिहावं लागेल 14 क्वेश्चन पैकी 5 क्वेश्चन मध्ये एका ठिकाणी यांनी वमन दे एका ठिकाणी त्यांनी वमन दे एका ठिकाणी त्यांनी वमन दे पुन्हा रिपीट झालं तर काय फरक पडते कारण की सगळे वमन देताना तर मदन फळांनीच देणार आहेत ओके सर त्याच्यामुळे चार निरो बस्तीचे नाव लक्षात ठेवून घ्या एरंड मुलादी निरो बस्ती बलादी निरो बस्ती असे दोन तीन नाव लक्षात ठेवून घ्या अनुवासन बस्ती धन्वंतर आहे कार्पास अस्त्यादी आहे नारायण तेल आहे असे चार पाच नाव लक्षात ठेवून घ्यायचे ओके सर थँक्यू सर हॅलो सर सर काय चिकित्साच्या पेपर मध्ये जर 15 मार्क्सला म्हणजे फक्त चिकित्सा विचारली तसं राजयक्ष्माची चिकित्सा तर त्यामध्ये निदान पंचक पण एक्सपेक्ट असते का खूप शॉर्ट मध्ये खूप शॉर्ट म्हणजे एक्सपेक्टेड तर नसेलच त्याच्यात पण निदान नाही तर असं नाही झालं पाहिजे की राजयक्ष्माच्या चिकित्साचं वर्णन करा आणि राजयक्ष्माचं निदान पंचक चाललं 3 पेज आणि 1 पेज गेली त्याची चिकित्सा नाही निदान पंचक तुम्ही शॉर्ट मध्ये राजयक्ष्माचे चार हेतू आहेत है ना वेगावर शयाचे व 6-7 विषमाशनात राजयक्ष्मामध्ये बलम तस्य हि विडबलम सांगितलंय ना सर्व धातू क्षयार्थस्य बलम तस्य हि विडबलम तो एक पॉइंट टाकून द्या बस आणि नंतर मग एक हार्डलिप 7-8 लाईन दिल्या की चिकित्सा सुरू करा जर फक्त चिकित्सा विचारली असेल तर आणि त्याच्यानंतर मॉडर्न आस्पेक्ट टाका की ट्युबरक्युलोसिस मध्ये HR-JDS HR म्हणजे आयसोनियाझाइड R म्हणजे रिफॅम्पिसिन Z म्हणजे पायरेझिनामाइड असे 2-3 नावं लिहून टाकायचे झालं तुमचं काम ओके सर
सर आणि निदान पंचकसह चिकित्सा विचारली असेल तर किती एक्सप्लेन करायची चिकित्सा? आता निदान पंचक आणि चिकित्सा म्हणजे निदान पंचकचे 5 पॉइंट आणि चिकित्सा 6 असे 6 पॉइंट आले 15 मार्कासाठी. म्हणजे एक एक पॉइंट किती मार्कासाठी असेल? हार्डली 2-2.5 मार्कासाठी. तर अशा ठिकाणी जर हेतू आहे तर 5-6 हेतू लिहा, पूर्वरूप आहे तर 5-6 पूर्वरूप लिहा, लक्षण आहे तर 5-6 लक्षण लिहा, है कि नहीं? संप्राप्ती एक्सप्लेन करा आणि चिकित्सा एक्सप्लेन करा. आता तुम्हाला जर लक्षण त्याचे 15-20 लक्षण माहित असतील तर लिहून काहीच फायदा नाही. हार्डली 5-6 लक्षण लिहायचे, कारण की तो हार्डली 2-1 मार्कासाठी असेल, कारण की कंबाईन क्वेश्चन आहे. तसं शॉर्ट शॉर्ट करून तुम्ही लिहू शकता. सर सब पॉइंट साठी मार्जिन, सर पॉइंट जे आहेत ते सब पॉइंट साठी एक वेगळी मार्जिन काढली तर चालते का? नाही, मार्जिन स्वतःनी कधीच नाही काढायची, ती जसा पेपर आला आहे त्याच्यामध्येच लिहायचं आहे. अच्छा ठीक आहे ना. सो डू नॉट ड्रॉ एनी मार्जिन बाय युअर सेल्फ. जी मार्जिन आली आहे तीच मार्जिन त्याच पेपरमध्ये तशीच लिहायची आहे. हॅलो सर. हा सर, एखादा एलक्यू असेल ज्यात त्यांनी प्रकार, लक्षण आणि चिकित्सा विचारली, तर त्याच्यात प्रकार हे म्हणजे लक्षण ही प्रकारानुसार लिहायची की फक्त असेच? बर, आता इमॅजिन कर कुठलाही एक्स वाय झेड व्याधी आहे आणि त्याच्यात जर प्रकार आहे वातज, पित्तज, कफज, रक्तज आणि सान्निपातज, तर वातज मध्ये लक्षण काय येतील बेटा? तोद, भेद, अरुणवर्णता, कृष्णवर्णता, मलमूत्र अरुण वर्णाचे होऊन जातील, कृष्ण होऊन जातील, त्वचा वृक्ष होऊन जाईल. पित्तामध्ये काय येईल? ओष, चोष, हरिद्र मूत्रता, हरिद्र वर्णाची मलप्रवृत्ती, अरुची निर्माण होईल, है ना. कफामध्ये काय येईल? गौरवता, गौरवता राहील, शीत लागेल. हे 4-5 तसेच फिरवायचे, हेच तू लिहिणार आहे, त्याला फक्त दोषानुसार मांडून द्यायचं बस. चुकीचं लिहिलं का आपण? चुकीचं लिहिलं का वातामध्ये अरुण वर्ण असतो, हे चुकीचं आहे का? नाही. आपण मनाने लिहिलं याचा अर्थ नाही की ते चुकीचं लिहिलं, तेच आहे सगळीकडे आणि पेशंट मध्ये पण तेच दिसते. सर काय चिकित्सा में जब हम चिकित्सा लिखते हैं तो उसमें एक संशमन चिकित्सा होती है, तो उसमें जो कल्प लिखते हैं तो उसके घटक द्रव्य लिखना वहाँ अपेक्षित होते हैं? नहीं नहीं नहीं, हम काय चिकित्सा का पेपर लिख रहे हैं, रस शास्त्र का नहीं. इसलिए सिर्फ घटक द्रव्य लिखना है बस, कि ये है, ये ग्रुत है, ये वटी है, ये असवरिष्ट है, ये चूर्ण है बस. यस सर, थैंक यू. हॅलो सर, समजा उद्या क्रिया किंवा रचनाचा पेपर आहे तर आदल्या दिवशी प्रिपरेशन म्हणजे रिव्हिजन कशी असायला पाहिजे? पेपर जर सकाळी 9 ला आहे, एक एक किती वाजता पेपर असतो बेटा सकाळी? 12 ला पेपर आहे, तर मला असं वाटते रात्री 11 वाजता झोपून जाणे, सकाळी 6 वाजता उठणे आणि सकाळी फक्त ओव्हरलुक करणे. ओव्हरलुक करणे इन द सेन्स, तू जर नोट्स काढले असतील तर नोट्सला फक्त पाहायचं. ओके ओके ओके, बस. दिस इज कॉल्ड एज रिव्हिजन. रिव्हिजन याला नाही म्हणजे त्यावेळेची सकाळची रिव्हिजन याला नाही म्हणत की घेतला नाही, लिव्हर वाचणं सुरू केलं, किडनी वाचणं, जस्ट नजर फिरवायची. का नजर फिरवायची? एक्झाम मध्ये जर त्याच्यापैकी काही आलं तर पटकन आपला जो कॉन्शियस माइंड आहे, आपल्याकडे 2 माइंड आहेत, कॉन्शियस सबकॉन्शियस, जे आपण आता सकाळी वाचून आलो ते सध्या आपल्या कॉन्शियस माइंड मध्ये आहे, तर ते पटकन बाहेर येऊ शकते. म्हणून त्याला जस्ट रीड करणे, पण झोप पूर्ण झाली पाहिजे, कारण की आपल्याकडे निद्रा बद्दल काय सांगितलंय? निद्रायतम सुखम दुःखम पुष्टिकाश्च बलाबलम जीवितम अज्ञानम, सॉरी ज्ञानम अज्ञानम जीवितम नच. ज्ञान अज्ञान हे निद्रेवर डिपेंड करते. निद्रा जर चांगली झाली तर ज्ञान राहते, नाहीतर अज्ञान निद्रेचं थोडंसं विसरून जाते, वेळेवर आठवत नाही, जे म्हणून राहिले ना कल्पना आठवत, नाव नाही आठवत. म्हणून झोप चांगली घ्या एक्झामच्या आदल्या दिवशी, बस एकच ती गोष्ट असेल माझ्याकडून सांगायला. ओके सर. लँग्वेज जी आन्सर लिहिण्याची आहे ती जर इंग्लिश तर जेव्हा आपण आयुर्वेद पार्ट लिहित असतो तर काही टिप्स? अगेन जस्ट इलॅबोरेट युअर क्वेश्चन बेटा. आय हॅव अंडरस्टँड युअर क्वेश्चन बट जस्ट इलॅबोरेट सो दॅट आय कॅन अंडरस्टँड इट बेटर. तर लाईक जेव्हा मी म्हणजे चैतीचे पेपर वगैरे लिहिताना मी हा त्रास पाहिला आहे की ते स्पेसिफिकली लो स्कोरिंग होतो, म्हणजे तिथे स्कोर नव्हता होत, कारण आयुर्वेद पार्ट मोस्टली असतो आणि ते सुद्धा मी जे आहे ते इंग्लिश मध्ये लिहितो, तर ओव्हरकम करायला पाहिजे. आय थिंक फॉर दिस यू शुड रेफर इंग्लिश बुक्स, और यू आर रेफरिंग मराठी और हिंदी बुक्स एंड राइटिंग इट इन इंग्लिश. इज दिस द कंडीशन? इज दिस अ केस इन युअर केस?
तू मराठी पुस्तक वाचत आहे आणि लिहिताना इंग्लिश लिहित स्वतः इंग्लिश बनवून लिहितोय असं करत आहे का बेटा? हो सर, मोस्ट पार्ट. कारण बरेचसे पॉइंट्स वगैरे इंग्लिश बुक्स मध्ये कव्हर्ड नाही आहेत. ओके ओके ओके. तर अशा वेळेस थोडस मला असं वाटतं की शॉर्ट्स, म्हणजे सांगितलं ना की छोटे छोटे सेंटेन्स लिहिणे, आपण आपलं आपण नाही का छोटे सेंटेन्स इंग्लिश मध्ये बनवू शकतो. लॉंग सेंटेन्स आपण इंग्लिश मध्ये बनवणं थोडस डिफिकल्ट होणार आहे. त्याच्यामुळे उलट इंग्लिश मध्ये लिहिणाऱ्यांनी अजून शॉर्ट सेंटेन्स म्हणजे एक एक एका लाईन मधला एक पॉईंट, दुसऱ्या लाईन मध्ये दुसरा पॉईंट, तिसऱ्या लाईन मध्ये तिसरा पॉईंट, असे जर जास्त पॉईंट बनवले तर मला असं वाटतं तुम्हाला इंग्लिश बनवताना डिफिकल्टी नाही जाणार. Question from any other participant, either we'll conclude here because the session will continue on with Dr. Hello. Till, you know, till, till evening also. Hello. Haan beta. Hello. Hello sir, jar apan mhanje kay chikitsa madhe jar doshanusar mhanje रोगाच्या प्रकारानुसार जर चिकित्सा विचारली तर म्हणजे ते कसं लिहिणं अपेक्षित आहे? तरी लिहिता येईल बेटा, कारण की वातासाठी मेन काय आहे? बस्ती. बस्तीचं एक नाव घ्यायचं, कोणत्या बस्तीचं नाव तयार करून ठेव. वातासाठी कोणती बस्ती वापरतात? दशमूल. तर दशमूल आठवते तुला की दशमूल वापरणार? दशमूल सिद्ध बस्ती, दशमूल सिद्ध बस्ती, निर्व बस्ती द्यायची, एवढ्या एवढ्या एमएल मध्ये द्यायची, जेवणाच्या आधी द्यायची, उपाशी. त्याच्यानंतर अनुवासन बस्ती, एखाद्या तेलाचं नाव नारायण तेल तर तुला माहितीच असेल, त्याची बस्ती एवढ्या एवढ्या एमएल द्यायची, जेवणानंतर द्यायची. पित्तामध्ये काय करणार? विरेचन करणार, रक्तमोक्षण करणार. विरेचनचे दोन कल्प लक्षात ठेवून घे. रक्तमोक्षण कशाने करणार? जलोक आहे, शृंग आहे, अलाबू आहे, शिरावेद आहे. त्याच्यानंतर मग तू वमनामध्ये आली. वमनामध्ये कोण कशाने वमन देणार? मदनफल पित्तरीने वमन देणार. वमनरूपक द्रव्य, यष्टीमधू फांड वापरणार, दुग्ध वापरणार, वचा वापरणार. हे काही फंडे लक्षात ठेवा. हे बघा, दो दीज आर फंडे, बट दीज आर नॉट रॉंग. प्रॅक्टिस मध्ये आपण हेच करत आहोत. प्रॅक्टिस मध्ये वमन कुठल्याही पेशंटला, प्रमेयाचा असो, सोरायसिसचा असो की स्थौल्याचा असो, वमन देताना मदन फळ, यष्टी मधू वचा हेच वापरणार, दुग्ध एवढंच वापरणार. त्याच्यामुळे लक्षात ठेवा की वमनासाठी मला काय दोन तीन पॉईंट लक्षात ठेवायचे, दोन तीन ड्रग लक्षात ठेवायचे, विरेचनासाठी कोणते, बस्तीसाठी कोणते, नसासाठी, हे बनवून ठेवा आणि त्याला थोडस मग इलॅबोरेट करून लिहित जायचं तिथे. म्हणून म्हटलं मी की डोजेस लक्षात ठेवा. लिहिण्यासाठी काही ट्रिक पॉइंट कसे लिहायचे बेटा? मी कदाचित तुम्ही ऐकलं नाही किंवा तुम्ही त्यावेळेस रेंज मध्ये असाल कदाचित. मी ऑलरेडी सांगितलं की स्टार्टिंगला प्रिन्सिपल लिहिणे, प्रिन्सिपल लिहिल्यानंतर मग त्याच्यामध्ये शोधन चिकित्सा, शोधन चिकित्सेनंतर शमन चिकित्सा, अशा फॉर्मॅटमध्ये जर गेलो आपण तर आपल्याला जास्त फरक पडतो. सर, अगर वेळ असेल तर आपण एक्स्ट्रा क्वेश्चन्स अटेम्प्ट करावे की नाही करावे? नाही करावे. एक वेळेस म्हणजे तुम्ही एक्स्ट्रा अटेम्प्ट करून आले, याचा अर्थ तुम्ही जो चॉईस केलाय तो प्रश्न तो बरोबर नाही. याच्यापेक्षा लिहिण्याच्या अगोदरच चॉईस करा क्वेश्चनची की मी कोणता अटेम्प्ट केला पाहिजे. वेळ आहे म्हणून पाच पैकी सहा सहा पैकी पाच सांगितले होते, आता मी सहावा अटेम्प्ट करतोय. ही आपली सवय जनरली ट्वेल्थ मध्ये होती, तुमची नाही, माझी तशी सवय होती. पण आता गरज नाही, आता आपण मॅच्युअर झालो आहोत. आपल्याला समजलं पाहिजे की मला कोणता क्वेश्चन सॉल्व करायचा आहे तो मी आधीच चूज करून ठेवेल. हा, अशा म्हणजे काही एक्सेप्शनल कंडिशन असू शकतात की सर मला असं वाटलं होतं की हा मी क्वेश्चन चांगला लिहू शकेल, पण माझ्याकडून तो काही लिहिणं झाला नाही, मला असं वाटतं की मी दुसरा अटेम्प्ट करायला पाहिजे, देन इट इज ओके ओनली इन दिस कंडिशन. पण तुमचे सगळे क्वेश्चन चांगले लिहू नये, पण आता वेळ बाकी आहे, त्याच्यापेक्षा वेळ जर बाकी आहे अंडरलाईन करण्याचा प्रयत्न करा, है ना, असं. किंवा एकदा एकदा ओव्हरलुक करण्याचा प्रयत्न करा, आपण काय लिहिलं आहे, कुठे काही सुटलं तर नाही, हे एकच ओव्हरलुक करू शकता तुम्ही त्यावेळेस. हॅलो. हा हॅलो सर, आपण म्हणजे एलएक्यू मध्ये प्रत्येक पॉइंट एक्सप्लेन करतो, म्हणजे जसं की एखादा डिसीज एक्सप्लेन करायचं मॉडर्नचा फ्रॉम डेफिनेशन टू कॉम्प्लिकेशन, तर त्यांनी वर्णन करा असं जर दिलं असेल, जेव्हा पाच मार्काला देतात तेव्हा आपण किती एक्सप्लेन करणं गरजेचं, आणि जेव्हा म्हणजे पंधरा मार्काला देतो आपण तेव्हा किती किती पॉइंट लिहिणं गरजेचं. म्हणजे कॉम्प्लिकेशन्सवर जर म्हणजे जर सर कॉम्प्लिकेशन्सवर एसीक्यू आला पाच मार्काचा, तर आपण कॉम्प्लिकेशन म्हणजे किती लिहिणं गरजेचं आहे? म्हणजे जर असा प्रश्न आला की या डिसीजचे कॉम्प्लिकेशन वर्णन करा, फक्त एवढाच जर क्वेश्चन आला तर कॉम्प्लिकेशन पण लिहायचे आणि कॉम्प्लिकेशन एक्सप्लेन पण करायचं. पंधरा मार्काला तर खूपच शॉर्ट येईल ना. आणि पहिली गोष्ट, असा प्रश्न येणारच नाही की एक्सपायर्ड डिसीजचे कॉम्प्लिकेशन एक्सप्लेन करा. पाच मार्काला तरी मला वाटणार आहे, तीन मार्कासाठी तो येऊ शकतो. पाच मार्काला आला तर कॉम्प्लिकेशन एक्सप्लेन करा. पंधरा मार्काला जर आलं तर तो अटॅच क्वेश्चन राहील, कॉम्प्लिकेशन सोबत इंडिकेशन, कॉन्ट्राइंडिकेशन, हे ते सगळं राहील, त्यावेळेस त्याला शॉर्ट करू शकता. म्हणून म्हटलं की ते आपल्याला डिसाईड करायचं की पंधरा मार्काचा क्वेश्चन आहे तर त्याच्यात क्वेश्चन सब क्वेश्चन किती विचारले आहे, की या व्याधीची डेफिनेशन
कॉजेस क्लिनिकल फीचर इन्व्हेस्टिगेशन आणि ट्रीटमेंट एक्सप्लेन करायचं पाच पॉईंट आले आहेत. म्हणजे एक पॉईंट किती मार्काला? तीन मार्काला. तीन मार्काला आपण किती लिहायचं सांगितलंय? एक पेज. एक पेज पेक्षा थोडस कमी लिहू शकतो कारण की तो 15 मार्काचा प्रश्न आहे आणि जॉईंट प्रश्न आहे. आणि सर 15 म्हणजे तीन मार्कामध्ये सर एक पेज जरी आपण लिहिलं तरी त्याच्यात म्हणजे कधी कधी सर तीन पैकी तीन म्हणजे पडू शकत नाही किंवा दीडच एकच मार्क पुन्हा हे कशावर डिपेंड करते बेटा? एक्झामिनरवर. कारण की मला सांग ना कुठलाही प्रश्न आला तू पूर्णच्या पूर्ण त्या प्रश्नाबद्दल लिहूच शकणार नाही. पण जर मला असं वाटलं ना यार इनी श्लोक पण लिहिला आहे आणि इनी सुटसुटीत आहे तर मी मला जर वाटलं तर मी तीन पैकी तीन दिन त्याला तू क्रॉसही करू शकणार. हे माझं हे एक्झामिनरचा तो सब्जेक्टिव्ह क्रायटेरिया आहे. त्याच्यामुळे आपण असं म्हणू नाही शकत की तीन पैकी तीन मिळणारच नाही किंवा तीन पैकी तीन मिळतीलच असं आपण सांगू नाही शकत. ओके सर. ओके सर. Thank you, sir. Yes, Dr. Neha, proceed. Yes, sir. I think there are no questions. Thank you. Thank you, Amol, sir. Please, madam, allow me to speak just a few words. Thank you yes, so sir, much. Yes, sir, please. Thank you so much, Dr. Sundar, sir. Thank you so much, Ayurveda Research and Career Academy for giving me this brilliant and brilliant opportunity to discuss with all the students. They were amazing. The questions were amazing. Thank you so much, Neha madam. And once again, thank you so much from the bottom of the heart. Thank you so much. Yes. Thank you, sir. Thank you for your interesting and all players on the group. Yes, yes, yes. You can chat. You can tell any question to Dr. Amol, sir. We have created the group. So because this is, you know, this topic is, you know, endless topic. The student will have several questions, but still Dr. Amol has covered everything. And, you know, it's I have no word to thank him. So Dr. Neha just told me to express my vote of thanks. So it is my honor to, do vote of thanks on this occasion of this program on behalf of our whole team, Ayurveda Research Career Academy, and our entire management group here. I am very, very hearty gratitude to today's expert Dr. Dr. Amol Khatri sir for sharing his outstanding studious lecture today with all of us in this webinar. I must remark a profound sense of gratefulness to Dr. Amol sir for his sharing understanding simple language very tactics that is tricks and finance paper writing techniques that student must follow to gain to achieve more marks. So I really thank you, Dr. Amol, sir, for giving your valuable time, being a busy schedule. He is a director of Vision Ayurveda Academy, which is, for the postgraduate preparation. And I really thank you, all the participants for this meeting, who really, I think they might be inspired with this, highly sparkling work and expanding capacity by the Dr. Amol, sir. I feel that all the students must be benefited with this, lecture in coming exam, and they, I think they will secure more mark. So we really best of luck on behalf of our Ayurveda Research and Career Academy. Some students were asking the question that how to, write the research methodology. So I have put some link there. So those who are interested or those who can orientation about the research methodology, they can join that program also. I have put that link in group as well as this in chat box. So today's overwhelming response by the student, near about 500 students joined today. That is, our capacity of Zoom. So thank you all the participants for attending the meeting once more. And thanks all our director, that Dr. Vishnu Bhavane sir, Dr. Chetan, Dr. Neha, who helped lot of to conduct this program directly and make this program successful. And ultimately, thank you, Dr. Sir. Without you, this can't be a successful program. So in future also, I hope that we will conduct some such more program on behalf of your academy or on behalf of the research and career academy. So thank you, one and all. It was wonderful, nice program, Dr. Amol. Yes. Thank you, sir. Thank you. Hello, sir. Can you provide all slides, please? Definitely, I'll share this PPT to the students. Definitely. But I think most of the students already have taken the screenshot of the all slides, but still we'll share. I think rather than slides, it is important what Dr. Amol said during your writing papers. Slide maybe, no matter. That's nothing to, but that is more important what he said, what things should be remembered.
writing your paper, which ultimately in gaining marks, more marks in your paper. Slides is ज्यादा important, उन्होंने क्या कहा वो है. Still, he will provide no matter. Best of luck for all the students for coming exam, and thank you for this session's wonderful session. Thank you, doctor. Yes, sir. Let me say something. Yes, please, sir. Thank you. This was very fruitful and much needed talk. And I request you to make this talk available for everyone. So if possible. The link can be made public. Yes, sir. We will put it on our YouTube channel also. I think Dr. Abdul will share with me the video recording so that... And because this was very thought-provoking and much needed session. Yes. And this is not taught in colleges, which should be. Yes, so sir. This Amol can set an example for others also, which other teachers can follow. Yes. Right. Yeah, really thank you, Dr. Pardeshi sir, for your appreciation. And even it was a great pleasure to have with you us in our these sessions. Even Dr. Pardeshi sir is also attached with our academy. He has taken some basic life support program and other. Sir is a professor of physiology and sir is a consultant and specialist in emergency. Yes, and I would like to offer my participation in a session which you are planning to do on research methodology. That ethics part I can cover along with Dr. Amol. Yes, sure. So if it happens... Sir, it will be very pleasure to have the people like you with us, sir. Yes. Right. Thank you. Thank you, sir. Thank you once and all. Thank you. Thank you, sir. Should we conclude? Yes. Thank you all for joining. Thank you, Raviraj sir. Thank you, Amol sir, once again. Thank you, Sundar sir. Yes. Yeah, Dr. Amol, you can end the meeting now. Okay, sir. Okay. Thank you so much.